والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر عشيرتك الأقربين قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لعلك باقع نفسك ألا يكونوا مؤمنين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تمام حضرات درود پاک اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه واجب الاحترام علماء کرام گرد و نواح سے تشریف لانے والے میرے عزیز دوستوں بھائیوں اور بزرگوں الحمدللہ آپ بھائیوں نے کافی دیر سے اللہ کے گھر میں بیٹھ کر اپنے لیے نیکیوں کا بہت بڑا ذخیرہ جمع کیا ہے. آپ کا جو وقت اللہ پاک کے گھر میں گزرے گا انشاءاللہ تعالی اس کا حساب روز قیامت اللہ پاک آپ کو دیں گے. الحمدللہ میرے تو قبل تو الحمدللہ نہ تبھی سن گئی تیان اور خطاب بھی ای ایک نواں جا کام تسی نے گرائیں چولا دکھنے رہے چھے ان نواں کام ہی ہوئی کہ ہمیشہ اسی اپنے علاقے ایک چیز ویکھی ہے کہ جڑا باہروں خطیب آنا نا جی اسا اینڈ تے رہ جاندے. میں اپنے اس علاقے نا دور رہتا ہے نہیں ہے نیڑے نہیں ماں اینڈ تے رکھا نے گزرے سال بھی ہونا چکر ماں سمجھ نہیں آنا پر خیر میں بھی سمجھ لوں خیر یہ ان چکر کی خیر انہوں نے اپنی مرضی باقی ایسا جڑا ٹائم دیتے نہیں تو دو گھنٹے تو آ کے بیٹھے ہیں تو سو کل آ کے بیٹھے ہیں. میں نہ ادھر ساتھیاں پہ دس دیا کہ میری اگر طبیعت کچھ ہو میں تو سر دس دینا پھر میں دو چار گلا کرنا تو سر وقت زیادہ ضائع نہ کر سکوں کہ طبیعت ہی وے میری اپنی طبیعت میری طبیعت نال ویسے اللہ پاک نے فضل میرے نال شکر طبیعت کسی نے ملنی نہیں میں ایک الگ طبیعت رہنا اس واسطے جڑا میرے نیڑے لگنا نا اس آئی سمجھو کہ 240 نہ کرنٹ لگنا تو نس نہ آ گیا نیڑے بہت کٹ لوگ میرے بڑے بڑے لوگ آئے میرے نیڑے فین آ جی تھے بہت چنگے لگنے ہوتا لاما تو فاما تو ڈرامہ تو کی ہویا بس دو چار دھڑے رہے تو بعد دو چار چھکے چوکے لگے تو پھر ٹونڈن تو ملنے بھی نہیں جڑے بارے میں یہ دو نمبری لوگوں کی نشانیاں سب ویک کی خیر نال چلنے والے لوگ بہت کٹ ہونے گل اس طرح کرنا پیا میں ساتھ ہی آکا میں آ جی ویکو ترتیب ہی ہونی چاہیے کہ میں آ کے پھر اگلی واری بھی ایک سبق دیتے پھر ایک سبق جا کرو سبق جا کرو گپ سا کرو لطیفہ سمجھ کرو اور ویکو تسی زو مغرب تو بعد اشتہار تے نہ لکھیا جن بھی جتھے پڑھا مغرب تو بعد ہی پڑھا لے تو مغرب والا کوڑ تو سامنے آئی گیا کہ بھئی بغرام ہی پہ شروع ہونا کوفتہ تو بے سے تو لکھے کہ اشتہار تے ایک کوڑ اچھا یہ گل تو سن یہ جڑا کوڑ مولوی لکھنے نے اشتہار تے یہ اللہ نے ہاں گناہ نہیں یہ اللہ نے ہاں گناہ نہیں یہ سواب نے وہ گناہ جڑا لوگ کرنے نہ کوڑ وہ گناہ نے یہ سواب ہے ایک گل. دوسرے نمبر تے یہ کہ ویکو کچھ بھی مہمان سدو نا میری ایک صلاح ہوئے نا ماں نہیں ضروری ماں شوق بھی نہیں نے کہ لوگ ماں سدو تو میرے اگے پیچھے دوڑوں تو پھول شول واؤن تو نہیں اسی اتنی گل ضرور کرنے ہیں کہ بھئی پروگرام رکھو اتنا ہوئے کہ لوکن چس باقی ہوئے تو پروگرام ختم ہو بس
ਹੁਣ ਤੁਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਇੰਨਾ ਥਕਾ ਕੇ ਆਉਂ ਬਿਲਕੁਲ ਮਜ਼ਹੂਲ ਕਰ ਛੋੜਾ ਨੇ ਐਂਡ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਆ ਕੇ ਨਾ ਆਉਂਦਾ ਨੇ ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਨਾ ਬੰਦੂ ਬਸ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਕਦੇ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸੋਨੇ ਤੇ ਸੁਹਾਗਾ ਹੈ ਜੀ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਵੇ ਸੀ ਫਿਰ ਖੈਰ ਮਾਂ ਗੱਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣੀਆਂ ਨਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹੋ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜੀ ਆ ਜੀ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਕਹੋ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਸੂਰ ਹੈ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰਨਾ ਕਿ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇੱਕ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਸੱਦਾ ਵਜੇ ਬਸ ਇੱਕ ਨਾਤ ਵਾਲਾ ਗਿਰਾਏ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਪਣੀ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਣਾ ਗਿਰਾਏ ਦੇ ਬੱਚੇ 'ਤੇ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ 5 ਮਿੰਟ ਹੋਣੀਏ 5 ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਜਾਕੁਤ ਨਾਤ ਪੜ੍ਹਨਾ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਝ ਵੀ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਉਸ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਅੱਧਾ ਪੌਣਾ ਘੰਟਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਸਵਾਲਨੇ ਆ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਬਿਆਨ ਸੁਣਾ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨਾਤਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਨੇ ਬੈਠੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਸ਼ਾ ਤੋਂ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਜਾਂ ਉਸਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਔਰ ਤੁਸਾਂ 2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਉਧਰ ਬਿਠਾਵਾਂ 2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਅਤੇ 2 ਵਜੇ ਤੁਸਾਂ ਛੁੱਟੀ ਦੇਵਾਂ ਅਤੇ ਤੁਸਾਂ ਸੁਬਹਾ ਜਿਤਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਇਸ 'ਚੋਂ ਅੱਧੇ ਵੀ ਮਸੀਤੀਆਂ ਨਾ ਹਾਸੋਨ ਅਤੇ ਮਾਂ ਦੱਸੋ ਇਹ ਜਲਸਾ ਕਰਾਉਣੇ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਫਰੋ ਇਹ ਜਲਸਾ ਕਰਾਉਣਾ ਕੋਈ ਫਰੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਨੇ ਇਹ ਫਰੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਨੇ ਕਿ ਬਈ ਜਲਸਾ ਫਰੋਜ਼ ਹੈ ਜਾਂ ਤਕਰੀਰਾਂ 6-6 ਮਲਵਾਣੇ ਕਰਨ ਫਰੋਜ਼ ਹੋਣ ਜਾਂ ਕਾਰੀ 4-4 ਆਉਣ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ ਲਾਉਣ ਦੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਈ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਤਾਂ ਸੱਚ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਖਿਆ ਜਿਸਲੇ ਮੈਂ ਮੈਂਬਰ 'ਤੇ ਬਹਿਦਾ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਮੌਲਵੀ ਸੈਟ 'ਤੇ ਹੋਏ ਸੁਣ ਇਹ ਹੁਣ ਕੈਟਾਗਰੀਆਂ ਬਣ ਗਈਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮਲਵਾਣੇ ਚੁਣ ਗਏ ਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆ ਸਾਹਿਬ ਪਸੰਦ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਤਾਂ ਸੈਟ 'ਤੇ ਹੋਗਾ ਚੋੜੋ ਜੀ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਤਕਰੀਰ ਕਰਨੀ ਅਤੇ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਗਰੀਬ ਨੇ ਬੱਚਾ ਇਹਨਾਂ ਐਂਡ 'ਤੇ ਰੱਖਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਪਤਾ ਕਦੀ ਤਕਰੀਰ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਚੁਣੇ ਚਣੇ ਚੱਲੇ ਸੁਣ ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਛਣਕਣੇ ਹੀ ਹੋ ਸੁਣ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜੀ ਮੈਂ ਬੜਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮਾਂ ਵੀ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਲੋਕ ਆਖਦੇ ਨੇ ਸਮਝ ਆਈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਮਾਮਲਾ ਹੀ ਬਣਿਆ ਕਿ ਹਰ ਪਾਸੇ ਧੋਖਾ ਹੀ ਧੋਖਾ ਅਤੇ ਕਰਨਾ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂਬਰ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਆ ਆਦਮੀ ਬਬ ਕਰਨਾ ਹੀ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਕਿ ਹੁਣ ਦੀਨ ਨਦਰ ਉਸ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਕੀ ਦੇਸਾਂ ਮੇਰੇ ਵਰਾਓ ਲੋਕਾਂ ਕੀ ਸਮਝਾਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਕੀ ਬਿਠਾਸਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੱਚੇ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਤਕਰੀਰਾਂ ਤਾਂ ਮਾਂ ਵੀ ਕਾਫੀਆਂ ਬੰਦੀਆਂ ਬੰਦੀਆਂ ਇਤਨੀਆਂ ਕੁਝ ਆਉਣੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਕਿੱਸਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ 7500 ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਮਸਲਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾਵਾ ਇਹ ਵਾ ਕਿ ਅਮਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬਈ ਸਾਹਬਾ ਇਕਰਾਮ ਤਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਕੀਤਾ ਕੀ ਆ ਸਾਹਬਾ ਇਕਰਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਣਾ ਕਿ ਸਹਾਬੀ ਹੋਵੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਔਰ ਝੂਠ ਬੋਲੇ ਤੁਸਾਂ ਜੋ ਅਗਰ ਕੁਝ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਚੈਲੇਂਜ ਦੇਣਾ ਕੁਝ ਸਾਬਤ ਕਰ ਦੇਵੇ ਕਦੇ ਕੁਝ ਆਖ ਜੀ ਸਾਹਬਾ ਕੂੜ ਮਾਰੇ ਤਾਂ ਨਾਊਜ਼ੂ ਬਿੱਲਾਹੀ ਕੁਰਾਨ ਨਾ ਮੁਨਕਰ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਨਾ ਮੁਨਕਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅੱਲਾ ਨਾ ਉਲਾਇਕ ਔਰ ਮੁਸਾਦਿਕ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਸੱਚਿਆ ਹੈ ਉਹ ਝੂਠ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਉਹਨਾਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਹਬੂਬ ਨੀ ਸੋਹਬਤ 'ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਸੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਅਤੇ ਸੱਚ 'ਤੇ ਅਮਲ ਪੈਰਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸਿੱਖੀਏ ਉਹ ਗੱਲ ਦੱਸੀਏ ਔਰ ਫਿਰ ਆਪੇ ਅਮਲ ਕੀਤਾ ਹਾਲਾਤ ਨਹੀਂ ਵੇਖੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਬੰਦਿਆਂ ਵੇਖ ਕੇ ਤਕਰੀਰ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਵੇਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸੁਰਤਾਲ ਬਣਨੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਨਾਲ ਖਤੀਬ ਸਾਹਿਬ ਆਇਆ ਕੋਈ ਨਾਥ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਆਇਆ ਵੇਖਾ ਜੀ ਮਜਮਨੇ 'ਚੋਂ ਲੋਕ ਬਈ ਪੈਸੇ ਉਡਾਣੇ ਦੇ ਲੱਗ ਪੈਣ ਤਾਂ ਬਸ ਉਸਦੀ ਤਕਰੀਰ ਤਾਂ ਮੁੱਕਣੀ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਨਾਥ ਖਾਨ ਕੁਝ ਆਇਆ ਕਿ ਜੀ 200-400 ਜੋ ਬੇਚਾਣ ਕੇ ਪਾਤਾ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਗਲਾ ਖੁੱਲ੍ਹਣਾ ਲੱਗ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਅਜੀਬ ਦੀਨ ਦਾ ਬਿਆਨ ਹੋਣਾ ਸਵਾਲ ਹੀ ਪੈਦਾ ਹੋਣਾ ਕਿ ਦੀਨ ਦੱਸਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੋਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਹਿਨ ਜਿਹਾ ਬਣਵੇ ਸੁਣ ਹੁਣ ਮੈਂ ਹੀ ਖੋਟਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਰ ਮੈਂਬਰ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਖੰਘ ਪਿਆਨੀਏ ਸਮਝ ਆਈਆ ਗਲਾ ਕੰਮ ਪਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਬਸ ਮੈਂ ਕੋਈ ਉਮੀਦ ਲੱਗ ਪਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਗਲਾ ਖੁੱਲ੍ਹ ਪਿਆ ਜੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣਾ ਕਿ ਅਗਲੇ ਥੱਕੇ ਤਰੁੱਟੇ ਨਾ ਜੀ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਜਵਾਬ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਬੈਠੇ ਆ ਬਿਆਨ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਇੱਕ ਨਾਥ ਖਾਨ ਲੋਕਾਂ ਬੜਾ ਗਰੀਬਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਤੰਗ ਕਰ ਛੋੜਾ ਉਹ ਬਾਈ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਕੰਜੂਸ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਲੀਲ ਕਰਨੇ ਦਾ ਨਾ ਤਰੀਕਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੱਥ ਚਾਓ ਹਾਉ ਕਰੋ ਹੈਜਾ ਕਰੋ ਉਹ ਛੋੜੋ ਬਾਬਾ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਗੱਲ ਸੁਣਾਓ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਜਾਂ ਵੇਖਣ ਜੀ ਸੀ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਵੀ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਖੋ ਜੀ ਦੋਰੇ ਨਾ ਸੁਣਾ ਨੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਬਿਆਨ ਉਹ ਬਾਬਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਪੇ ਅਮਲ ਕਰਾਓ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਨਾਲ ਪਿਓ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਾਈ ਹੱਥ ਚਾਓ ਤੇ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਗੁਨੇਗਾਰ ਕਹਿ ਤਾਂ ਕਰਨ ਕਿ ਮੌਲਵੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਅਗੇ ਖਤਮੇ ਨਾ ਬੂਹੋ ਤੇ ਜਿਤਨਾ ਲੈਣ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨੇ ਹੱਥ ਜਿਸ ਨੇ ਚਾਹਿਆ ਉਹ ਮੁਨਕੋਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਲਵੀ ਹਜ਼ਰਾਤ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ ਵੀ ਦਿਲ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਾਂਹ ਪਰ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਉਸਾਂ ਵੀ ਚਾਣੀ ਪੈ ਸੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਹਿਤੀਆਂ ਮੁਨਕੁਰ ਕਰ ਛੋੜ ਸੋ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੇ ਨਾਰੇ ਨੂਰੇ ਮਰਾ ਛੁੜੇ
अपनी जिंदगी वे आन के नात खुलिया खुलिया पढ़ छुड़िया और नजमा पढ़ छुड़िया अपनी हालत ही वे कि पैंचे अज तक उत्ते नहीं रखे बदमाश ना बदमाश बने हैं। शलवार टखनत उत्ते रखना जरूरी है जड़ा तले रहना वो मुतकब्बिर है और मुतकब्बिर नहीं अलामत दसी गई है कि वो जन्नत की हवा भी नहीं सूंघ सकता। इस पास नजर है किसी ने शो बनाया चीड़े चंगे बागे थे सोनी जड़ा पगड़ी रख के दी मुंदरिया घड़िया पागे दियां अज ये दीन जरा पैसे बयान कर लिया जिते मान जी दे सहाबा। हूं मैं एक गल कर सा इस गल सुन करो मैं सहाबा दसन ने मेरा हक बढ़ला कि मैं तुसा नाल कुछ परेशान तो नहीं हो परेशान होना भी नहीं मैं दो नंबर मौलवी भी नहीं है दो नंबर गल करना भी नहीं है बस साफ गल है मेरे को दो नंबर ही नहीं देना दो नंबर ही पसंद करना। सहाबी नबी अले सलाम को खलते और अंगूठी पाई नबी अले सलाम वेखा जड़ी गल मैं कर सा बा दलील कर सा तुक्के नहीं मारना हवाई फेर नहीं छोड़ने गल सच्ची साफ कर सा। नबी अले सलाम मुंदरी वेखी सहाबी ने हाथ च मैं नहीं मना करना कि मुंदरी ना पाओ एक नहीं छे छे पाओ हाजी कदे मुंदरी नाल स्वाब ज्यादा मिलना तो पाओ सारे मुंदरी पाइए सहाबी सहाबा खलते अल्लाह ने महबूब उस सहाबी ने हाथ मुंदरी वेखी तो मुंदरी लाई मुंदरी ला के उसा अल्लाह ने महबूब की फरमाया ई तुद अपने हाथ जहनुम ना टुकड़ा पाया तवज्जो नाल सुनियो मेरे को दो नंबर मैं दलील मैं दसा अल्लाह ने महबूब फरमाया ई ला वो अंगूठी लाई गई वो अंगूठी ला के सहाबी वाह छुड़ी वाह छुड़ी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए लोगों से आका अल्लाह ने रसूल होने चले गए मुंदरी चागेन ते वेच के नहीं ते अपना काम चला ना उस आका जिसा अल्लाह ने रसूल ने सामने ला के वाया मैं अपनी इच्छा चीज बन जाते तो थुक कर सकना दोबारा नहीं चाह सकना तो हूं इतने कद किसी तू समझा ना किसी आग जिसे इतनी दलीलें दे दिए जी इतने माशीनी पानी जरूरी है तो क्या चीज जरूरी है। मैं एक आपूच आदमी हाँ अल्लाह ने महबूब मुंदरी कहीं से पानू ला इस नमा जवाब चाहिए। एक जगह मैं तकरीर की थी तो एक आदमी उठ गया जी उठ के क्या कोई मौलवी है बस उसका गुस्सा चढ़ गया जी कि जी अगर मुंदरिया के खिलाफ है तो उसकी तकरीर करो शमायल तिरमिजी जी क्या मैं हो रहा मैं भी दस नहीं ना शमायल तिरमिजी तू की समझा मैं उठ चला चला के मेम्बर तो बैठे हैं हाँ पूरा मैं दस ना तू दाना मां इस गल ना दस कि अल्लाह ने महबूब कुछ काम किया मुंदरी क्यों नबी अले सलाम पाने अंगूठी क्यों पाने है चुप करके बैठे मैं आका मां दसू ना जी तो फिर अगली गल अंगूठी से नबी अले सलाम ने लिखे की है चुप नाल एक मौली साहब बैठे उस आका जी उसने उत्ते लिखे अल्लाह रसूल मुहम्मद ऐसा इकट्ठा करो तो मुहम्मद रसूल बनना उस लिखे अल्लाह ने बाबू पाने क्यों आए आके जी नबी अले सलाम इस अंगूठी पाने कि उसनी मोर ला के मुल्खा बादशाह खत लिखो वो मोर लाने मोहरा से अंगूठी होनी है तो मैं आका तू कुछ जज लगे हैं तो तुद मोहर लानियां तू कड़ी मोहर लाना अब फिर नबी अले सलाम तो सलाम जी अंगूठी पाई वो नहीं मैं अपना शौक पूरा करना मैं हूं वैक्सा शीशे खल के की पगड़ी मां सज गई है दो चार आदमी तारीफ की थी हजरत बिल्कुल बुजुर्ग लगना अल्लाह वाला ते बस तारीफ है ना वो खोतियां किसी आके लखता ही थे उस चरणा ही छोड़ देते यार समझ आई हालो थी बस किसी तारीफ कर छुड़ी थी मैं चार चार आड़ी मैं मुजफ्फरगढ़ गया प्रोग्राम करने मैं वेखा अंदर तैयार होने ऐसे शीशे लगे बाबा कोटियां पाने के तरीके पता सीने वाल बनाने के तरीके करीमा कहजा लक्सोन मुइया कहजा चिट्टा करी सी फिर बन तन के कहजा आसा फिर एक्शन कहजा सुन आऊ कहजा करसा मेरे भरावो मेरिया गल्ला गोलियां को लक्सोने और रतियां मर्चा को तेज कर सुने परेशान हो सो कई मौलवी ना खान मेरे खिलाफ उन मां इसनी ना टेंशन है ना मैं टेंशन के ना कि मैं ना दीन सच्चा बयान कर सही बयान कर असहाबे रसूल ने जिक्र जिंदगी गुजरी है और जब गुजार मैं मिसाल देती है कि सहाबी अंगूठी ला ये पाई नहीं हूं तू ना कहते कोई डकना तो तू डकड़ी नहीं बजा कोई दलीला देना शुरू अब ना ये मुंदरी कहते जी अजय क्यों जी अजय क्यों जी अजय क्यों जी अजय क्यों जी सहाबा ना जरा अंदाज है ना हूं साढ़े को तबलीग है असल ही तबलीगी वे कैसी वहनिया जी हूँ बुजुर्ग ही सामने बड़े इना वेखा इना वेखा इना वेख के हूँ मौका माल वेख सा अच्छा सहाबा नहीं कद तुसनी तलब होवे तो मैं आज सहाबा ना अंदाज तबलीग तुसा समझा थोड़ा थोड़ा जा पर ऐजा नहीं समझाना ने कि कूड़े रब्बा से जा मैं ओजा समझाता दलील समझा के वैसे कि सहाबा ना अंदाज कह जाया हूँ साडा अंदाज जिस टाइम तक
अंदाजे सहाबा नहीं इख्तियार करने ना दीन तुसनी जिंदगी आपड़ी आती ते ना लोगों ने दीन समझ आने लगा ले। सब तो पहले के सहाबा पहले बा अमल आए अपनी जिंदगी जो अमल शुरू किया कोई काम ए जा जड़ा गलत आ सहाबा अगर किसी वजह तो इजाजत मंगी भी है जायज नहीं आ अल्लाह ने महबूब रोक छोड़ा फिर सहाबा भी रुके फिर उन्हें ही नहीं किया कि ग्रां च आए थे हालात खराब हो लोग कबा सुन और सच्ची गल असी नहीं दसने गोल मोल करके गल दस और एक आदमी मां पर फोन करके पूछना आखे लाटरी जी लाटरी है जी उस ताजी पा के कड़ने थे इस बारे तुम की आखने हो तो सुना इस बारे आखिर की मसला मैं क्या मुफ्तियां जो मसले दस दिन मैं आना वो वड्डा शैतान ना वड्डा पुत्र है जला लाटरियां पाना मैं समझ आई मसला जा और समझा वही आगे समझ आ गया फोन बंद कर छोड़ा एक ही मैं बहरों फोन किया जी किरकुट ने अजकल तुम पता लो उस तो चार है पे चुप मूह बना कि वह मैं क्या मेरे भाई मैं जड़ी पे गल करना उस गल से सोच थोड़ा जा किरकुट वाले खिलाफ है तो फलाने के खिलाफ है खाली है जा गल ना करो जरा मैं नुकसान पर दसना उस मैं आना कि जागत नहीं वक्त से भी जा करो टाइम से भी जा करो तुम आनो नहीं मैं पुत्र जरा जवान हूं भी जा नहीं करना मैं चाहना कि जिना करे जिना करके अपनी भी दुनिया आखिर तबाह करे तो मां भी जानू में जवाड़े मैं ही चाहना मैं चाहना मेरी धी कल किसी ना नस के चली वजे तो मेरे मुंह से कालक मली वजे तो मैं गिराज किसी अगे अख न चाह सका मैं त्यू ने विजा नहीं करना गल कोड़ी तो नहीं आख्या ने गलत ही ना मेरे भराओ सची है ना अज पुत्र बैठे हैं ड्रामे लगे धियां जवान बैठी हैं ड्रामे लगे पंजा रिश्ते असा पसंद नहीं कुड़ी वाले कार कोई बढ़ना तू रिश्ते भाई पसंद नहीं आने जागते ने कार आने उन्ना पसंद बड़ा ड्रामा लग गया ते सहाबा ना तरीका कार की वे कि रावे ने भाई ए जा भी नहीं कि कुछ पहले ना मनसूबा बने या तैयारी हुई है हफ्ता डेढ़ पहले मशवरा किया कोई नहीं ऐसा भी लगी वेने दो गली चो लगी वेने एक साहबी आना जी इस कार फलानी नहीं तीव मां पसंद है दुआ ना तेरी गल कर गया वहां करना वन वो साहबी अंदर चला गया गया तो ना आके भाई जिसनी तू गल करना वो तो असा पसंद नहीं तू पसंद है तू तैयार है आखे मैं तैयार हाँ जी उत्थे ही बैठा बस जो साहबी अपने पुत्रां दो सदा खुतबा पढ़ के निकाह पढ़ के दिती उन्होंने रिश्ता करके उसा मारो ई हाँ किया ने वीजा तो साढ़े दखनेर इस इलाके भी अजय वीजा आने सुन इतने 18 महीने पहले पलान मंगेवा कर छोड़ा मंगेवा कहड़े नबी नहीं सुनो तो मां नहीं समझ आई अज तक किस नबी नहीं सुनो तो मंगेवा भाई कुछ मां भी समझा छोड़ो कि मंगेवा करके 6-6 साल बिठाए ने जी पुत्रिया वे ऊ धोखा देने फसाने पुत्र मंगेवा तेरा कर छोड़ा विजा तो बाद जो ना हो तू वहां बाहर सऊदी एक चक्कर ला क्या एक दुबई चक्कर ला क्या एक इंग्लैंड ने चक्कर ला क्या भावे उसे जूते पालिश करने पे उन्हें या घोड़े तो खरखरा मारना पै भी है वंज बार भेजने से या नहीं फिर उस 6 महीने बाद 6 साल बाद आती पुत्र ला जाना कि कुड़ी वाले तैयार नहीं उन्होंने भांडे टंडर नहीं बने तो 6 साल और ला क्या हम देखो आस्ते आस्ते लोग जिन्ना थोड़ा थोड़ा टीका लग सी ना एक मजी वाला निकट टीका आला कि लगी वैसी दस्ता तो मां उम्मीद है कि आखिर मैं कला रहे वैसा ए जो सी आना साढ़े को तकरीर नहीं निके सी आना नारा ना मार गल सुन दे अमोल कर बस तेरा ही है नारा अज तिया जवान पुत्र जवान गुनाह पे होने और बाबा रोजाना नहीं बहने नेट से कितना गुनाह पे होना मुसलमान पे करने अगर बच्चियां तू टाइम ते विया बच्चियां टाइम ते विया उसनी शादी वक्त तू कर साहबा इकराम तो मैं नहीं आना कि बलूगत तो बाद नबी अलैहिस्सलाम अपनी चार तियां भी आई आखिरी ती सईदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्ना 17 साल उम्र है हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने जड़ा 21 साल उम्र है विया कर छोड़ा और दसो फातिमा तो ज्यादा पाक कोई औरत हो सी फातिमा जी पाकीजा कोई औरत ना आई है तो ना क्या मुस्तका सी इतनी पाक दामन औरत की जिसा रोजे के आमद अल्लाह ने फरिश्ता आवाज दे क्या कि लोगो अपनी नजर तल्ले करो अल्लाह ने महबूब ने ती पुल सरात तो लग के बेवैनी इतनी हया वाली औरत और उसने कहा भी 17 साल नहीं उम्र पे होना तो मैं 25 साल मान के तो साढ़े को 35 साल ही ख्याल है ना आना यार मैंने ना विह ना करा मैंने नहीं होना बजी आखोस मैंने कि रही हो 35 साल ना मैंने करनी नहीं समझ आई हाँ जी मैं एक आदमी आखा ना मैं फिर अभी अल्लाह मैंने मेरी अम्मी को पूछो मां मैंने ही आनी हो
40 साल तो बाद भी मैं नहीं बने मैं नहीं यानी लोका जा मुसलमाना ही गल बदसना कि सहाबा ने अंदाज किया गल बिल्कुल दो टोक कुरान नबी अलैहि सलाम ने तबलीग दसना कि किसी समझाना कह जा फसदा बेमा तो उमर व आरिजन मुशरकिन इन्ना कफैना कल मुस्ताजीन व अंदर अशीरत कल अकरबीन नेड़े ने रिश्तेदारा डराओ अपने भी समझाओ लोका भी रड़े च गल रखो या अय्युहल मुद्दसिर कुम फानज़िर खुल के आखो डराओ लोका और अल्लाह ने महबूब फिर ऐसे नहीं वेखा कि भाई कौन खफा कौन खुश है नबी अलैहि सलाम फिर साहबा भी दर्ज देता हूं मैं कुछ साहबा ना अंदाजे तबलीग दसना ने कि साहबा कैसा करने हूं साढ़े को तसव्वुर जाना सोच भी नहीं सकने असो को आने कि भाई वेखो जरा कोई गुनाह करना ना उस करो जाओ हाँ जी मां एक आदमी मिसाल बड़ी जबरदस्त देती है आना मौलाना साहब सख्ती करने नहीं बजाए इतना जज्बात ना आखनी नहीं बजाए हाँ जी इस ना फायदा पे नहीं होना मैं आका तू फायदे की करना फिर तो मैं आका अल्लाह ने महबूब से भी एतराज कर सके अल्लाह ने महबूब 23 साल मेहनत की थी तो फायदा कुछ नहीं हुआ सिर्फ चंद लोग मुसलमान हुए बाकी सारे काफुर आए फिर तो नबिया नहीं मेहनत एतराज कर सके अगर नूह अलैहिस्सलाम 950 साल तकरीर करना रहा तो नतीजे तन 82 आदमी मुसलमान हो नूह अलैहिस्सलाम लगना तकरीर जा सुर नहीं आया कह जिया गल करना और लोग इससे आ गए फलाने मौली साहब की तकरीर बड़ा असुर असुरी के लोग सारे चमोटे नाल चले गए असुर की वे असुर नहीं अमुल अमुल नबी ने कार नूह अलैहिस्सलाम ने पुत्र गलो दे तो गलत आखा तो कद जरी जाए सैठ की जिस पुत्र नहीं तो कुरान उतरा कि नबी सैठ न किन से ये दो नंबर पुत्रा ये फराडी पुत्रा ये इबलीस न चैलाई ये जहन्नुम न मुस्तहिक का नबी ने कार वाली नूह अलैहिस्सलाम नहीं लूत अलैहिस्सलाम नहीं पैगंबर उन कार घर वालिया गलत उन अल्लाह पाक का नबी तेरे कार रह के दो कुछ वैसी गल समझ में आनी ये कुरानी गला पे करना ने अल्लाह पाक खुद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अब्बा बड़ी मोहब्बत है प्यार है मगर सिद्ध राय नहीं टोरा अल्लाह पाक का सैट ते ला देस आने रोजे क्यामत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने प्यू नी मोहब्बत तड़प सी आखसी अल्लाह पाक मेरे प्यू ने थोड़ा ख्याल करी ते अल्लाह पाक इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने प्यू नी शक्ल बदला के बिजू नी शक्ल बना के जानो मिजवा छोड़ सी उते नबिया ने प्यो पर पकड़ी ने गलत राय से टोर के पुत्र पर पकड़ी ने करे वाली जानो मिज पे वैनियन नबी ने चाचा लैन तू हटा तो जहन्नुम ना ईंधन बन गया मेरा मुसलमान तू तो मैं कड़े बाग नहीं बोलिया तो तू कड़ी आस से बैठे हाँ सोच थोड़ी जी ढिला से कि तू इतने कुछ गुनाह कर के फिर आखे कि मैं बेगम तुदा नाल जी दलील से मिसाल कह जी मैं जमीन मैं कौन असं आने ना जी किसी कुछ कुछ आने भाई गल सुन अल्लाह गफूर रहीम है बस तौबा करके अल्लाह बाग माफ कर दी मैं लोग आना गल सुन सहाबा कराम आई गल नहीं पता तुसा तो पता लग ही गई है ना इसाबा नहीं पता है कि अल्लाह गफूर रहीम है तो साहबा बे कुरान ताकान जो जी थोड़ी जी शराब पीने अल्लाह गफूर रहीम है माफ कर देसी क्यों जी उसे आलो दीवे के हुक्म नाजिल होया हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला फरमाने के असी बैठे हाँ मस्जिद लगी है मैं शराब प्याले प्या पा के लोगों पर पिलाना बस एक आदमी आवाज गली देती है कि कुरान आया नबी अलैहि सलाम सुनाया या अय्युहल्लज़ीन आमनु इन्नमल हम्र रिश्म मिन अमल शैतान फज्तनिबू मना किया गया गंदी चीज है साहबा ने जरा मुंह इस कोटिया वह भी बाहर कट के बाद छोड़ा ते शराब ऐजा मदीने नी गलियां च बबे नहीं है जिस तरह बारिश ना पानी होना इतने अल्लाह ने बंदे फरमाया क्यामत के करीब मेरे उमती ऐजे आसोन जड़े शराब ना ना बदल बदल के पी सुन शराबा विस्की आग सुन शराबा ब्रांडी आग सुन शराबा ना कह सुन ना कहने ना लोग फरमाया ई ऐजा कर सुन फरमाया एक वक्त आसी मेरे उमती जिना वा हलाल समझ सुन आज लोग अगे होने ना कोई गुनाह किसी को होने तो छुप छुप के हो भी मैंने डरने यार के साथ पता लगे हूं आपे बन के अगले दसना नेट से चढ़ देना ए वैको जी मैं इतना वड्डा बेगैरत नहीं वैको ही बेगैरती मैं करना नहीं पा हाँ गैरत की तुर रही बेगैरत कौम अल्लाह ने बंदे इस अल्लाह पाक नहीं रख बंदी ना तो अल्लाह ने वटे वट सुन और वटे बस सुन कदू कुछ पा बस नहीं तो कुछ बस सुने हर कुछ क्या साड़ी सच्ची है तो चंगी तो अल्लाह को मदद पर मंगने अगे जी फलस्तीन ने मुसलमाना के दुआ करो तुम आपे ऐसे दुआ करो पहले कि पहले असी इंसान ने बच्चे बनवा जा पहले असने अंदर इंसानियत आवे उन्हें तो छोड़ो ना जी ऐजा आखने तो सुखला जी मैं भी अल्लाह पाक फलस्तीन की मुसलमानों की मदद फरमा अल्लाह पाक मुसलमानों की मदद फरमा बस आमीन आमीन।
مدد ہو گئی. مہمان کی روٹی تن سا سہرے سا فلسطینی مسلمان نے مدد ہو گئی نہیں آ گئی نہیں مدد. یہ آج کل لگے آج مسلمان تو کچھ تھوڑا جا غریب فارغ ہوتے تر بورڈ شورڈ لا کے بیٹھے امداد جی امداد دیں فلسطین نے مسلمان امداد بس آخرا سوکھلا نے پھر آؤ قربانی دینی بہت مشکل. یہ آخرا سوکھلا نے صحابہ کرام آخا نہیں ہے اجاج بن یوسف جس صفاق ظالم قاتل جس سوا لکھ نے قریب بڑے بڑے بزرگ اللہ والے دین نے دائیاں شہید کیتا اس اجاج بھی جس وقت اپنے علاقے نے ملک شام میں آواز سنی ہے کہ دابے جی کراچی جو ایک عورت پہ آواز دینی کہ تو کراچی جو ایک عورت آواز کڈی ہے ہو اجاج کدھر گیا ہوئے مدد کارو ساڈے نال ظلم ہو گیا ایک بدماش ہے راجہ دار اس نے جہازیاں لوٹا تے اس نے عزت نال کھلوار کرنا پیغام پہنچانا اجاج کول اجاج جا ظالم تڑپ گیا تو اپنے پتریاں تے اپنے جوانتریا محمد بن قاسم پہ جاتے اور محمد بن قاسم آیا تھے اگے جڑا آدمی ہے وہ اتنا بڑا بغیر ہوتا ہے تو اس پیڑوں نال نکاح کیتے ہیں راجہ داہر. پھر محمد بن قاسم آن کی نہیں ویکھا راجہ داہر نے حکومت نے اٹ تو اٹ وجا کے رکھ دی اور دس ہنس کے اجا پھر جی تبلیغ نہیں ہوئی اس کی تبلیغ نے انداز کیا گچیاں لائی گیا سارے نیا تو ٹکڑے کری گیا بوتاں توڑ تاڑ کے سب کچھ رکھتے ہیں اسلام اگر پاکستان داخل ہوا تو محمد بن قاسم رحمت اللہ علیہ واسطے نہ لوائے 17 سال نہ نوجوان جس میں بڑی بے دردی نلبادی پھائی لائی گئی مگر مسلمانوں ایک او آدمی جڑا مسلمانوں نے قاتل مگر آواز سنی سی کہ ماں پیڑوں نہیں تو تر پہنچ گیا یہ تو پہلے جی کہ حکومت پاکستان اجازت دے کدے اپنے حقوق نہیں جانگو نہیں تو ماسٹر صاحب تو ماسٹرانیاں نکل آنیا پینشن نہ مگاویو پینشن ماسٹر تو کچھ نہیں بیٹھے تو بیٹھے تو ٹینشن نہ پو پینشن تسا دے سو تسا پینشن مینشن کی پچھلی آ گئی پوریا کر کے دے سو. اچھا وہ احتجاج میں کی ماسٹر صاحب نال گپ لائیے میرا دوست ہے میں کہ ماسٹر صاحب ساڈا بچہ ایک تڑے اپنی مرضی سے چھٹی کرے پاویں بیمار ہوئے اس وہاں سوٹیاں مار مار کے رتا کر چھوڑ دو تو ہوں تسا جڑی چھٹیاں کیتیاں یہ سو تک تو نہیں لگنے جائی نے اصلا نا آنا کی کرا جی سر مجبوری ہے حکومت بڑا بزاتی کرنی ہے میں کہ خیر ہے تو سال نہیں سارا لڑ پہ آنی ہے انہیں جب چل تھوڑا بہت خیر آٹے لون ہوئے نا جی وہ آنے سپا ڈانگ نہ ماری بڑے شان شو کر کے ڈرامی سہی سمجھ آئیے نا کدے کچھ کہنوں نہ کہنوں تھوڑا جا شان شو تو ہمیں کوئی پتہ تو لگے احتجاج پہ ہونا جی اپنے آقا سے نکل آنے آن اتنے اگر کسی نہ کوئی ہونا دنیا نہ مسئلہ ہونا اے نکلا سی جی 10-15 آدمی اکٹھا کر کے جان دے تھے ڈنڈے سوٹے چل پے وہ اتنے سکا پھر آ سکے پھر آؤ پستول کٹ کے کھلتے آئی لالے جڑی چھوڑی گی میری آ وہ آنا نہیں میری آ میری میری کرنے تو ایک جو ڈر ڈود نکلنا ہے پھر آ کبرا تو دو جیل بیچ میری ہو پائی آ میری بچ بڑی آ ویکھا رہے نا میری آ تو سنے گرانی نہیں لڑنے کی میں انہیں لوگوں پہ گل کرنا جڑے زمین سے باہر لڑنے دکھنے رج ماں پتا لوگ زمین لڑائی چڑی نہیں کرنے تھے صاف لوگ چٹے لوگوں نے گالے سے نہیں کرنے اسی انہوں نے کرنا جڑے زمین تو لڑنے زری جی زمین ہے گیٹ جائی تو اس لڑ لڑ کے سہتیاں جو ٹکانے ہوں ایک آدمی میں بدل نہیں کتنے اس علاقہ اسی علاقے نہ کوئی پہ گرائے نہ کہنے آنا تقریباً ہون تک 14-15 آدمی دو آپ پٹیاں نہیں لڑائی مر گئے نہیں تو اللہ لڑائی لگی ہے تو پٹیاں ادھر ہی پہ ہاں پٹیاں ادھر زمین ادھر مگر پھر آپ لڑنا تو پھر لڑائی اتنے تک کہ لڑائی کرے نہیں ہونی ہے اس آچان کے مسیحی جوارا سن تو پھر مسیحی لڑائی کی ہوتی ہے کہ ایک امام نے سجے دے دعا کھبے پچھے اکٹھے پھر آ نہیں کھلنے نے جس نے ویکو نہ سکے پھر آ کدے اونچ نیچ کرنے نہ جی سمجھو کہ اندر دو ایک کالے نے تے نہ کی تک ابو زارے کی نہ علی زار رہے علی زار مولی صاحب نے امام کعبہ پہ جے پار شیطان تیری پھر بھی نہیں ہونی کہ تیرا دل ہی اندروں کالا پھر آؤں تو کھلنا نہیں ہے سہتیاں جی لائی چاہیے ہو گئی اللہ پاک معاف کرے اس وقت کو طور تو نہیں حکم ہوتے ہر پاس انہوں نے ڈنا پہ چلنا وہ پریشان لوکاں بھی دے میں اس تڑے گل کی تھی میں آکا سی تو ہے بھی نکے ہیں اتنے کچھ طاقتور نہیں ہیں زنانیاں کے دبے نے میں آکا قرآن آنا اتنا بڑا بدماش میں آکا قرآن پہ آنا جڑا اتنا بڑا بدماش ہے کہ اس او جرم کیتا کہ جڑا کائنات اج تک کسی بندے نہیں کیتا نہیں قرآن بہنا کہ اس نعرہ کی ماریا انا ربکم الاعلی نعرہ ماریا کس ماریا جی فرعون سے انڈے ہو نہیں ویکھنے فرعون اسنے پہ اللہ نے بندے فرعون لوگ جنہ ویکھا ہاتھ کھلاو جی ویکھو فرعون لوگ ویکھے نہیں
نہیں ویکن دن آتا سی موبائل بھی آج کل فرعون ہے سیتیاں اے فرعون اوپے آلا اوپے رہ سی اچھا فرعون ہے نے انا ربکم الاعلا دعویٰ کرنے خدائی دعویٰ کرنے سیتیاں اللہ پاک نہ لڑائی سیتیاں موسیٰ علیہ السلام نہ لڑائی اچھا عجیب گل میں پڑھ کے حیران رہ گیا کہ ہے نے خدائی نہ دعوے دار ہے نا خدائی نے دعوے دار بھلے اپنی ترمتی کو ڈرنے آ کس کو ترمتی کو ڈرنے آ ترمتی نہ جڑا نہ پگوڑا ہے نے یہ قرآن پہ آننا میں نہیں آننا ڈرنا دعوی وڈا وڈا کرنے آ مچھا باہر لوکا گیا ہے تے کار وائیں کہ مچھا تالے تے تیل لا کے گھر چھوڑ لیا کیونکہ انہیں سے مچھا کھلاڑیوں فضول ہون سہتیاں پیسوں اچھا اس مثال دے ونے کی مثال کہ جی کہ جس نے موسیٰ علیہ السلام پانی روڑ کے آئے نا جی وہ صندوقچی کٹ کے آندھی گئی کار وہ بچہ ویکھا نظر پئی فرعون نے فرعون آکا اس بچیا میں قتل کرسا اس بچیا میں قتل کرسا ماں نجومیا دسا تیری حکومت ایک بچہ ہوسی جڑا اس طرح کرسی اس طرح ماں ڈر رہی اس بچے نا کرے لیا نہیں مچھا تلے کار اس بچے در اک چاک نہیں ویکھنی مچھا تو دور نکال فرعون نے صحیح اللہ جو کرے لیا نا اور کیڑی جو کرسی اور نہیں کرنے حکم کرو جی اس بھی آکا حکم کرو اس آکا دودھ بھی ساں پہ لاتے تھے دودھ نے پیسے بھی دودھ دے ساری فرعون ترمتی نہیں من گئی تو تے فرعون جانا رب کو مدال اللہ جڑا رب ہوش ہوئے آ تے پھر اسی تے ڈالڈا کھانے والے آ جڑے پتہ نہیں کتنے سو سال بعد آیا چلنی چلنی ساڑی نہیں ہوں بھی اللہ خیر کرے تڑے کرکٹ میچ نے میں واقعہ سنا کہ ایک اما آئی تھا نہیں میرے پترے میرے پترا میری نوں ڈکا جونی میچ شیچ نے چکر چھوڑ دے نا رات لیٹ آؤ کر میری بھی نیندر خراب کرنا تو وہ نہ کر چھوڑ دے کی فائدہ ہی تو رات میں نہ وہ میرے حال کو پانچ سو نہیں جا چھ سو نہیں تہار لانا نا ظالم تو رات پھر مان کے میچ تلانا فلانا چھکا مارسی ہے فلانا چوکا مارسی ہے یہ سابے نہ کام نے جوا کھل کے کھیلو کھل کے کھیلو جتنا کھیل سکو میچ ہے پھر پتہ نہیں ورلڈ کپ ہونا نہیں ہونا کھل کے کھیلو جوا نکیا نکیا لا جاؤ امی کو جڑا سونا چاندی ویچ پا کے کھیڈو لو کھلی چھوٹا دینا نو کھیڈو جوا کھیڈو تو تیارے تھوڑے ساڑے ہیں بھی اصل اللہ پاک ہوں سمیٹ سماٹ کے وارسی کے دور برے تیارے تھوڑے ہوں ساڑے تماشا تھی ویکو ہاں یہ نظر نہ سو تو سال بھی اچھا بنسی ساڑے نال جو کوئی حالات اصا بنا دیتے نا وہ پھر رات کے دور آیا میرے حال لیٹ نہ تو کرے لیا تو پتہ بو ٹکورا ٹکورا تو پھر آخر کار کندھ تو تراپ ماری ہاں رات لیٹ وائیں تو پھر کندھ تو چھالا مارنی پہنیا وہ پھر چھال مار کے گیا تو لڑائی کو لائی تو صبح کریلی پر ڈوبڑی جائے کہ میں امی نے کار جلنی ہے ہوں اندازہ تھی لاؤ میچ ویکنا کو فروز ہے وہ ظالم پوری پوری رات تھی بیٹھے ہو کرکٹ نے ویک کچھ فائدہ نہیں دنیا نا سب تو نکما بیکار کام میں ممبر سے بہ کے آنا نہیں کرکٹ نے جی دنیا نا بیکار کام تو ہوں وہ جس ویلے پاکستان ٹیم جتنی نا تو لوگ وہ کتنی تعریف کرنے ماں پہلے بو یار فلانا کھلاڑی ہے جت اللہ ہوں پتہ کی ہوں انہیں پیچھے کی منہ رکھنے وہ اینا ایک پہ پتہ ہی میں ایک پہ گینے سننے وہ پہ آنا اینا آنو ناپ کے تو آنا بلدی سارے داخل کرو ایک کچرا چاوا کرو تو بہ جو پہ آنا ہی وہ بھائی اصا کھانے روٹی نہیں ملنی تو بابو راز امنی 40 لاکھ تنخواہ ہے کتنی تنخواہ ہے نا یہ 40 لاکھ ہاں 47 لاکھ سوچو انہیں تھی پہ بہنے ہو چلے اپنے ملک نہیں بےقدار ہو کہ صرف جے میرے یار ہو کہ جیب گرم ہوے او تیرے ملک سے کی کھیڈنا ہوں ماں دسو میں پہ میچ کھیڈنا تو ماں جی پتا کہ میچ میں کدے جان تروڑی نہ تروڑ کے کھیڈا بہت زیادہ چھکے چوکے مارے تو کوئی 150 بنا گیا یا 200 بنا گیا تو ماں وہ میچ جدے سنو نہیں جڑا کارڈ جنا پا دینے ہاتھ اس سے پتہ نہیں سچ ہونا یا کوڑ ہونا جو کہ اگے کی آدمی کیتے ہیں نا جی لوگوں آٹا دینے ہیں تو آٹا دے کے فوٹو چکے پچھواٹے تروڑا چاہ گئے جو لوگوں جو یہ جب ہی ہونا نے کسی ٹائم ہاں اس سامنے بورڈ جا 10 چھوڑا گیا ویک بورڈ وہ بورڈ جانا پہ اللہ بورڈ تے کتنے مل سن جی 30,000-40,000 اور اس بھی ہو سی کوئی حکومتاں دے سی کچھ کساں دے سی کچھ کساں اس سے بیسی کی جی پھکا جا وہ آنا یار 150 رن بھی بنائیں جان بھی کپائیے پرسے بھی کڈا چھکے چوکے مارن اگے کھلاڑیاں بھی دشمن بنا گیا جنا چھکے مارنا خوش تھوڑا ہی ہونا وہ آنا صبر ماں موقع میرے سامنے زار دے سا ماں ہی چھکے مارا وہ کتنی لڑائیاں بنائیاں وہ آنا سہلا جا کام ہے اس ایک آدمی فون کرنا پھراوا ٹینشن نپڑی لوڑ نہیں تین زیادہ رن بناوی 5-6 رن بنا کوڑے نہ دوڑ داڑ کے تے گیند وہ کدے آئی نہ سیدھی سیدھی اکھیاں اٹھ گئی نہیں بس آؤٹ ہونا تیرا کام ہے تے 50 لاکھ میں بھیج دے سائیں اے جو ہونا یا نہیں تے تو نہ بہنا تے تیرے پاکستان نہ نہ روشن کر سن ہن انہاں ماؤ پیڑوں گالیاں کڈو تو انہوں نے برا بھلا کو تسی او قوم ہو میں آنا تسن نہ پیر تے نہ سر رہے ہوا سیتیاں کو اس جانے اتنا آگے نہ نکلو برائی تے اتنا نہ نکلو اچھائی دے وچ بھی نہ اس سے مسلمانوں
कि सहाबा इकराम तो वेखो असा दीन समझाया फजूल कम तो बचे कोई है जा खेड नहीं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला नु फरमाने कि हजरत जुंदब बिन जनादा एक सहाबी अबू जर गफारी एक आदमी है वेखने गेम जी पे खेडना अज कोई नहीं साढ़े को बुढ़े बुढ़े वादे होने तो लूडो बुढ़े बुढ़े वादे होने ताश खेडने ना जी ग्राम बनी तनी और कुछ ना कुछ गेम आनी बुढ़े बुढ़िया भी वो वेखन जी लग्या एक करतुब पे दसना एक ही आदमी ना सिर जोड़ना फिर लाना सिर और तू तो नहीं है ना पाकिस्तानी डालडे वाला वो तो सहाबी आ उस आना सबुर कर गया करो तलवार आंदी है हजरत अबू जर के फारी रजी अल्लाह हूं तलवार कढ़ी ना ते जादूगर ना सिर उड़ा के परिवार ऐसा को और जोड़ के दस ना ऐसा नहीं तबलीग ऐसा को और जोड़ लोका जोड़ने आ तू तू अपना सिर जोड़ो ये सहाबा है हजरत खुजैबा बिन जमार रजी अल्लाह ने क्या जागते रहते कड़ा वेखा कड़ा पाया कड़ा तो साहब पूछा जी क्यों पाए अगर यार मेरी बीमारी फलानी जो नहीं साढ़े को सिर दोना तो दड़ो दोना तो काले तो पीले तो जितने नलकिया ना वो दर्जिया को ना अपने बहुत लपेटी कोई इतने कोई इतने कोई इतने बन गए खैर उस आका जी मैं सजे बा इस आका याद रख ई धागा पाने तेरी बीमारी बसी घटसी नहीं तो कदे इस हाल मौत आई तो गंदी मौत मर सी और साढ़े मुसलमान शौक है प्या ना आखी क्यों पाए नहीमा शौक है फिर दलीला पर देने सच मुसलमानों सब तो वड्डी दलील अल्लाह रसूल ने ये लोग दलील नहीं कि मैं दखनैर ने मुसलमान हाँ वैक के टुरसा मैं बुजुर्ग हाँ वैक के टुरसा मैं ऐसा वैक के टुरसा मैं अल्लाह रसूल हाँ वैकसा साहबा अंदाज ही है गजवाए बदर होया साहबा मुड़ के आने पहने दो साहबन यहाँ पे जारी है एक मुसलमान एक अला मुसलमान नहीं एक साहबी जला मुसलमान है अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह तआला नो और जला साहबी मुसलमान नहीं होया ले अबू दरदा रजी अल्लाह तआला कलमा नहीं पढ़ा अबू दरदा रजी अल्लाह घरों निकले बड़े ताजे रहे अपने बाजार पे बहने काम करने तो वेखा कि मदीने लोग घोड़े ते आने पेने ऊठा ते आने पेने उन्हें पूछना भाई सुनाओ मेरा यार अब्दुल्ला बिन रवाहा गया वो मुड़ा लोग आका आओ मुड़ा है सलामो ते बचाया बचाया इस आका खैर खैर ये खैर खैर कार की अपनी दुकान चला गया। हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह तआला दुकान से पहुंच गए दुकान खोल छुड़ी मुसलमान वाले नहीं अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह मुसलमान हूं वो आया कार वेखो उसने करे ली दरवाजे से दस्तक दी थी दुम्मे दरदा रजी अल्लाह तआला ना अबू दरदा अके अबू दरदा तो बाजार चला गया दुकान खोल लिया उसने करे लिया नहीं मैं अपने कमे काज से लगी है ई गया जी साड़ी अनी नाल कोठ आया तो कोठी बहू सोना जे खुदा बना के असर रखे उस चुमने चटने करने समझ आई ना जी बाद लोग कार नहीं फोटो ला गए नमाज एक ना पाड़ दाड़ी ना रख हर काम शैतानी ना कर दे बुजुर्ग नहीं पपी चाके ना कर ते जन्नो तेरे लाली नहीं तो ना भेजी सी सुखल्ला दी ना पपी चाके ना कर हाँ हजरत हमें आपसे बहुत प्यार है मैं तो डरने लग पे लोग पपी नहीं चकुरी चक भी ला मैंने एक अदिया कुछ होना ना कूड़े ना हजरत माँ तेरे मोहब्बत चक पा गया वो किताबों में वाक्य पढ़े ना कि एक जाको ते है ना फांसी ने फंदे यहाँ पर लगने या तो लोग आखा भाई तेरी आखिरी ख्वाहिश की वे हुकूमत आखा की ख्वाहिश आखा मेरी माऊ आ साधु जी माँ आइए तो साका जी मैं माऊ नाल की काम की गल इस आका माँ नेड़े आवे मैं माऊ ने बोसा कहना चाहना बस आखिरी दीदार ते आखिरी बोसा तो माँ फिर पाई लाओ वो माँ नेड़े आई ना तो पुत्रे कने तो चक पा गया दस ते कन नहीं माऊ ने ला छोड़ा सा वो आका लोका जालमा मरने ने टाइम भी जालो माऊ ने ला फरमान होके माँ इस आका मैं माऊ ने ला फरमान नहीं है ई ऊ माँ वे जिसकी वजह तो आज माँ पे फाई लगनी है मैं निक्के निक्के चोरिया करके आने तो मेरी माँ खुश होकर माँ शाबाशा देनी पुत्र बड़ा तकड़ा शाबा की निक्की चीज चोरी की थी और मसीतियां हाथ पा अंदर यूपीएस मिली या कड़ी मिली या चढ़ी की छिकियां कार आनी वजह अल्लाह ने करना माल तो कदी किसी नपके दी आना तेरा थोड़ा ही अल्लाह ने करो पे खड़ना अल्लाह जाने तो मैं जाना ऐ जे चोर आ गए तो लोगों ने करा चोर चोरी करने आने आराम सुकून से चोरी करके घर ली आने वेखो का चोर कह जी ने चोर बड़े जदीद रोशन ख्याल चोर अगले ने करया लुट लाट के उत्थे बह के रोटियां पकवाने रोटियां छोटियां खा पी के वैसे बात जोड़ के पैन खफन हो गई साढ़े घर भी माओ बैठा कोई टेंशन की लोड़ नहीं फैर हाँ जुलने फिर जो चोर तो चोरी की है माँ माँ तो नहीं डके है ना शाबाशा देनी है इस तेरी वजह तो शाबाशा नहीं मैं वड्डा डाकू बना तो पराए कतुल की फांसी ने फंदिया चढ़ा तू कद माँ पहले ताले डकिया तो मैं इतना वड्डा मुजरम न बना आज माँ पे खुश है प्यो पे खुश है पुत्र मारो कुकड़ पिछोरी कहन के आ रहा माँ नहीं पूछना कि बैगैर दी 10,000 कुकड़ कितों आ जाई साढ़े को तो दाल भी पैसे नहीं
कुत्ता नाप के कि ना दस कार वाला माऊआ तो भैनुआ कुत्ते पे दसना ना भैनुआ शर्म है ना माऊआ शर्म है ना पिऊआ पे गैरता शर्म है कि कुत्ता कार वाला ही साड़ियां नेकिया जुड़ सुन सारियां कुत्ता पे आड़ के वाड़ना तो हूँ लोग दांद रखे ने हाँ साढ़े आई साहब पे दसने कि एक आदमी ना दांदे मैं मन जड़ा ना मखण खुलाया हूँ दांद पर मखण खाने तो बंदे पर भुखे मरने ने दांद पर मखण खाने जी जड़ी कौम दांदा पर मखण खुलानी देना नाला ही आप कुत्तियां बैंडे पे लाने बादाम पे खुलाने भी कुत्ता लड़सी वो कुत्ता कुत्ते ना लड़े ना लड़े तू कुत्ता कुत्ते ना लड़ से हाँ बंदा भी कुत्ते को तेरे को गया ना वो तो फिर कोई ख्याल करने एक माँ मेरे को आई रोने रोने आनी एक ही अल्लाह पुत्र देते दे इतना बेगैरत पुत्र निकला आनी उस्ताजी इतनी जगह कुत्ता व्या दे बूझ दे बना दे चौकीदारा कर आज औलाद इतों से जो कितने बैठे हो सुन जिन्हें मावा ने कलेजे साड़ छोड़े हो सुन ते मावा बदवा कर दो तू सी दुनिया भी तबाह होती क्या आखरत भी तो अल्लाह कदे सुखी न रखी माऊ प्यो ना नाफरमान इधर भी कुत्ते आंगुर जलील हो सी अगे भी जलील हो सी मावा तंग करके प्यावा तंग करके बुढ़िया मावा वाल चिट्टे कर छोड़े ने साढ़े आसे बुढ़ा प्या उस वाल चिट्टे मेरे आसे कर छोड़े अज उस प्यूआ अक्षय में मैं दसना कल मैं एक आदमी को मिलने आया गहने जी तो उस माँ आखने सत्तर मावा ते सत्तर प्याऊ ऊन के जिन्ना औलाद खर्चे पर नहीं देनी ऐजे गिरान है जिधर औलादम अपने पिऊआ दस रुपए देने से तैयार नहीं हूँ एक भाई पर सुना लिया कि इतने नाल गिराए ने वे जड़ाना चाहो पंजा पुत्रा मिल के पिऊआ करो कट छोड़ा सो ओ बाबा ही रोने ना मकाम ने रोने ना ई अल्लाह ना अजाब आसी ने मेरी गल मैं मर गया ना तो तुम मां कबरा ध्यान के आसो कुत्ता जी सच आके हाँ ये मैं सब कुछ ऊपर दसा ने जी कुछ अदीस दसा गया एक वक्त कुत्ता सी मेरी उम्मत की कर सी अताओ रिजुल इमरातुहू व हक उम्महू व अदना सिद्दीकहू व अक्सा अबाऊ फरमाया अपनी त्रिमती ना गुलाम बने सी ते माऊ नाल दुश्मनी कर सी अपने यारा गले ला दी ते पिऊआ च पैड़ा मार सी अजु क्या मुंदी निशानियां सामने आ गई ना जी गिस्सा वेखो जी वो यार कुछ थोड़ा जा डर मैं एक तड़े वेखा ने एक नौजवान आते चीड़े ऐसे पाए जी कि मैं उस कपड़े वेख के ऐसे नहीं लगना कि गरीब ना पुत्र है अल्लाह ने कसम खा के इन्होंने मिंबर से बैठे ने मिंबर से बावजू बैठे ने उसने प्यू कदे इस्त्री वाले कपड़े नहीं पाए ने ते पुत्र नीले काले पीले बुढ़ा प्याऊ है बुढ़ा प्याऊ मैं एक नो एक आदमी आण के आगा अन्ना उत्ता जी केड़े पासे वजा मैं गरीब आदमी मजूरी करना पुत्र आना जालो मां बिले ऐसे पैसे देते हैं एक बिल आया दूआ बिल आया यार बिले ने बिल तो पैदा होना तो बिले ने क्यों चढ़े आना पे आना नतीजे तन ई पता लगा कि मेरा वो कमीना खसला पुत्र जड़ा वो बिले ने पैसे ने पैके ला ला के तो बिल नहीं भरना रहा और दसो इना चंगा तुम आखसो रखमुत वस्ती साढ़े से असा जलाद चंगे आसुन कद नहीं हो सकना ये वो बुराइया माशरिया जी असं पैसे तरवैने नहीं हाँ बाबा इन्हें पास इस पास ना मंजो खाली है जसू खाली जन्नत नहीं ने ये तो सा किसी बहुत वड्डी पोलिश पा छोड़ा जिस पाए ने उस भी गलती की है ये धोखे जो तुम बहार आओ ऐजा जन्नत नहीं मिलनी नहीं सुखाली जन्नत मिलने से कोई कुर्बानी देनी पैसी ने कोई अपना अंदाज बदलाना पैसी ने मैं पे गल कर लिया कहते तबू दर दर जन कार साहबी अब्दुल्ला बिन रवा गए अंदर बुद्ध पिया और यार है संगी लंगोटिया यार है करीबी है कि कितने के यार ही तसम मुंजा नहीं मैं मुसलमान हो गया और ऐसा मुसलमान करना अंदर वन के उस बुतिया चा के टुकड़े टुकड़े कर छोड़ा तो उसने करया नहीं जिसने वेखा तो उसका पिटना शुरू कर दिता ओ अब्दुल्ला बिन रवा इबने रवाई की कीता ही साडा खुदा ही टुकड़े टुकड़े मार छोड़ी असा मार छोड़ी रोनी है वो निकल के चला किसा अभी थोड़ी जी टिल लगी दादा तब उतर दुकान तो वापस आया तो करे लिया वेका चीड़े त्रोड़ छोड़े ने उस गुस्से नाल वाल खुले अजीब होने होया की वा इशारा किया जुने अंदर वो गया तो वही क्यों आया इस आकर तेरा संगी आया तो बुत त्रोड़ के चला गया साढ़े खुदा मार के चला गया ऐजा कीता अब्दुल्ला बिन रवाह रजी अल्लाह तआला जिस तरीके करके चले गए ना उस तो बाद हजरत अबू दरदा कोल गए अबू दरदा की आखस आखस अब्दुल्ला ही क्यों की थी इस आखा तेरे दिल जो शक कटना की कुछ भी कर नहीं सकने नी ये न तो ना कुछ दे सकने उस नाल यारी लागे उस नाल कलमा पढ़ उस नाल ताल्लुक जोड़ इस आखा ही गल तमाम भी समझ आ गई मैं कर ली आखा टेंशन ना लाग ये अब्दुल्ला बिन रवाह ना इस बुत नहीं बिगाड़ सका कुछ साढ़ा की बिगाड़ दी है दो नंबर छोड़े सा तो फिर अबू दरदा फिर कलमा पढ़ा फिर जिंदगी बदल गई है फिर किताब लिख ली है कि वो अबू दरदा अल्लाह कदे मसीती ने गैर ते मैं खले होवा सामने मस्जिद नबी होते थे खलते होवा ते नमाज मेरी एक फर्ज जाया ना होवे मां लख रुपए बचो मैं लख रुपया लत मारता मगर मसीतियां ना छोड़सा फिर आना उन्होंने दारते
ਜੇ ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬੰਦਿਆ ਸੁਬਹ ਲੰਗੋਟਾ ਕਸੀ ਮਸੀਤੀ 'ਚ ਆਇਆ ਦੇਵੇ ਖਲਤੇ ਆ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਖਿਆਲ ਆਉਣਾ ਯਾਰ ਦੁਕਾਨ ਤਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਆਇਆ ਤੀ ਗਿਰਾ ਕੋ ਆਇਆ ਹੋ ਸੀ ਅੱਗੋ 'ਚ ਅਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਆਨੰਦ ਬਾਈ ਚਾਰ ਗਰਾ ਖਲਤੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਦੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਢਿੰਡੀ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨਾ ਅਤੇ ਦੂਈ ਦੁਕਾਨ ਵਾਲੇ ਕੋਲ ਚਲੇ ਸੀ ਇਸ ਅਸੀਂ ਅਜਾ ਕਰ ਸੁਭਾਨ ਰੱਬੀ ਅਲ ਆਲਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹਾਂ ਸੁਭਾਨ ਰੱਬੀ ਅਲ ਆਜ਼ੀਮ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਮੇ ਅੱਲਾ ਉਲਮਨ ਹਮਦ ਉਸਾਂ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਰੱਖ ਛੋੜ ਸਹੀ ਅਲਹਮਦੁਬੀ ਅਦੀ ਜੀ ਪੜ੍ਹ ਕੋੜ ਪੇ ਸੁਣ ਲਈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਅਬੂ ਜ਼ਾਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਮੌਲੀ ਅਲੀ ਜ਼ਾਰ ਪਿੱਛੇ ਡਾ ਕਹਿਣ ਕੇ ਖਲਤੇ ਤਾਂ ਸੁਣਨਾ ਹੀ ਪੈਨੋ ਬਾਅਦ ਚੋਣ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੋੜੀ ਉੱਤੇ ਤਲੇ ਕਾਰੇ ਤੁਰ ਕੈਮਰੇ ਸ਼ੈਮਰੇ ਵੀ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੈਕਸੀ ਆ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਵੇਖਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਰਟਕੱਟ ਨਮਾਜ਼ ਉਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਾਡੇ ਕੁਰਸੀਆਂ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠਣ ਕੋਈ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹਾਊਸ ਬਣਾਇਆ ਨੇ ਮਸੀਦੀਆਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਬਣਾਵਾਂ ਆ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੇਖੋ ਜੀ ਤਾਂ ਕੁਰਸੀ ਜੀ ਬਾਹਰੋਂ ਘੋੜਿਆਂ ਕੋਲ ਮੈਂ ਦੌੜ ਕੇ ਆਉਣਾ ਇਹ ਕਸੇ 'ਚ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਖੋਤੇ ਖੋਲੇ ਸੀ ਵੀ ਆ ਤੇ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਗਿਰਾਂਜ ਮਾਂ ਅਜੀਬ ਡਰ ਵੀ ਲੱਗਾ ਉਹ ਕਸੇ 'ਚ ਵੜਿਆ ਤੇ 6 ਖੋਤੇ ਖਲਦੇ ਲੱਗੇ ਇਕੱਠੇ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿ ਡੰਗਰ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਖਿਆਲ ਹੱਕ ਸੱਚ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਮੈਂ ਉਹ ਹੱਥੇ ਜਨਾਬ ਕੋ ਮਰੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਆਪੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਤਨਾ ਮੈਂ ਪਰਸਾ ਹੋ ਆਜੀ ਉਤਨਾ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਹੋ ਸੀ ਹੁਣ ਗੱਲ ਮੁਕਾਣਾ ਮੁਕਾਣਾ ਆਖਿਰ ਜੋਗਾ ਗੱਲ ਸੁਣਾਵਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਮੁਸਲਮਾਨਾ ਤੇਰਾ ਕੀ ਜ਼ਰੀਆ ਬਣਿਆ ਕੀ ਨਜ਼ਰੀਆ ਬਣਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਤਨਾ ਖੁੱਬ ਗਿਆ ਕਿ ਮਸੀਤੀ 'ਚ ਆ ਕੇ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇਰੇ ਦਿਲੇ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਰਕੇ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਦੁਨੀਆ ਨਾ ਆਈ ਉਹ ਸਹਾਬੀ ਆਏ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਜ਼ੁਬੈਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਕਿ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆਣ ਕੇ ਟੈਂਕਾ ਲਾ ਕੇ ਮੰਜਨੀਕ ਗੋਲੇ ਮਾਰਨਾ ਤੇ ਗੋਲਾ ਇੱਥੋਂ ਲੱਗ ਕੇ ਮੈਨਾ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਹੀ ਫਰੋਕ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ ਆਈਆਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬੱਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਕਰਿਆ ਲੀਆਂ ਵੇਖਾ ਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਜਲੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤੇ ਕੀ ਆਕਾਸ਼ ਕਰਿਆ ਲੀਆਂ ਜੀ ਜੇ ਸਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਹਦੀਸ ਮੌਲਵੀ ਅਦਰਾਜ ਸੁਣੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਸੁਣੀ ਕੀ ਆਖਿਆ ਜੀ ਕਿਸਾਂ ਕੋਲ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੁਸਾਂ ਸੁੱਤੇ ਹੋ ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਹਾਲੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਾਡਾ ਫਰਮਾਇਆ ਯਹੂਦੀਆਂ ਕੋਲ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਯਹੂਦੀਆਂ ਕੋਲ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਸਕੂਨ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਰਾਹਤ ਹੈ ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਜੀ ਇੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਅਦਾਲਤਾਂ 'ਚ ਬਹਿਣਾ ਨਾ ਮੇਰਾ ਕੇਸ ਲੱਗੇ ਹੋਣਾ ਅਤੇ ਅੰਦਰ ਵੰਝ ਕੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ 'ਤੇ ਹਰਕਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਬਾਹਰੋਂ ਇਮਾਮ ਮੁਨਸ਼ੀ ਕੀ ਅੱਲਾ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਐਨਕਾ ਕਲੋਜ਼ ਕਰਕੇ ਨੋ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤਲੇ ਕਰਕੇ ਨੋ ਰੁਬਾਲ ਬਾਹਰ ਰੱਖ ਛੋੜੋ ਪੈਂਚੀ ਛੈਂਚੀ ਸੈੱਟ ਕਰੋ ਨਾੜਾ ਪੱਕਾ ਕਰਕੇ ਨੋ ਨਹੀਂ ਐਜਾ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਐਜਾ ਕਰੋ 10 ਦਿਨ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਗਏ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਵੇਖੋ ਸੀ ਨੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਐਜਾ ਕਰੀਓ ਉਹਜਾ ਕਰੀਓ ਆਉਂ ਕਰੀਓ ਐਜਾ ਕਰੀਓ ਜਿਕਰੋ ਮੈਂ ਆਖਣ ਉਹਜਾ ਕਰੀਓ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਇੱਥੇ ਉੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਜੱਜ ਕੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੰਦਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਇੱਕ ਰੋਟੀ ਖਾਣਾ ਮੈਂ ਢਾਈ ਖਾਣਾ ਵਾਂ ਮੈਂ ਤੱਕਣਾ ਉਸ ਕੋਲ ਰੋਟੀ ਖਾਣੇ ਮਗਰ ਹਾਲਤ ਕੀ ਬਣੀ ਜੀ ਜੱਜ ਨੇ ਸਮਝ ਫਲਾਣਾ ਆਊਂ ਵੇਖੀ ਆਊਂ ਕਰਾਣੇ ਕੁਗੂਆ ਆਊਂ ਬਕਰਾਣੇ ਉੱਥੇ ਖਲ ਕੇ ਕਿ ਬੰਦਾ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਤਨਾ ਬਾਤ ਦੋਵੇ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਘਰ ਆਣਾ ਦੇਵੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਅੱਛਾ ਪਹਿਲੇ ਖੁਰੁਕ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਇੱਕ ਖਾਂਗੂ ਗੁਰੂ ਪੌੜਨੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਚਿਨਾ ਖੰਘ ਛੰਘ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਮਸੀਦੀ ਚੁੱਪ ਘੜੋਪ ਲੱਗੇ ਹੋਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਖਾਮੋਸ਼ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਬਣਾ ਕੇ ਮੈਂ ਬੈਠੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਯੂੰ ਹੀ ਅਲੀ ਜ਼ਾਰ ਸਾਹਿਬ ਅੱਲਾਹੂ ਅਕਬਰ ਕੀਤਾ ਨਾ ਚੱਲ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਨਾ ਫਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਪੈਣ ਜੀ ਬਸ ਖੰਘ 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 ਪਿੱਛੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿਲੰਡਰ ਬਾਲੇ ਨੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਹੀ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੰਘ ਆਵੇ ਨਾ ਉਸ ਨਾਲ ਇੱਕ ਇਲਾਜ ਦੱਸਣਾ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਕਰੋ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਜਲਾ ਨਾ ਤਕਰੀਬਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇੰਨੀ ਕੇ ਬੋਤਲਾਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ ਇੱਕ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਡੰਗਰਾਂ ਨਲਾ ਜਾ ਪਰਤੋਂ ਨੇ ਉਹ ਡੰਗਰਾਂ ਦੀ ਬੋਤਲ ਕਿਨਾਲ ਉਹ ਤੁਰ ਜਿਹੜੀ ਖੰਘੂ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇ ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾ ਕਰੋ ਤਾਂ ਤੁਸਾਂ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੰਘ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਚਮਚੇ ਪਾ ਦਿਓ ਕਰੋ ਜਾਂ ਇਹਦਾ ਕਰੋ ਤੇ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਮੋਰ ਕਚਾੜੋ ਮੋਰ ਕਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਚਾੜਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਉਹ ਮੋਰ ਕਚਾੜ ਦਿਓ ਕਿ ਖੰਘੂ ਨੇ ਐਵੇਂ ਜੀ ਖਾਂ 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 ਲਾਈ ਜੀ ਉਹ ਖੰਘ ਆਈ ਵੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਖੰਘ ਕਰਦੀ ਤੁਸੀਂ ਟਰਾਈ ਕਰੀਓ ਸੁਬਹ ਨਹੀਂ ਨਵਾਜ਼ਾਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਕੁਫਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸੁਬਹ ਵੇਖਿਓ ਇੱਕ ਕੂੜ ਨਾ ਖੋਨੇ ਜੋ ਖੰਘ ਕਰਦੀ ਕਦੇ ਉਸ ਸੱਚੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੇ ਖਾਂ ਤੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਅੰਨਾ ਤਾਰਾ ਜੋੜੀਆਂ ਨੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਪੈਣ ਸਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਜ਼ੀਆ ਸੇ ਪੈਗਾਮ ਉਲਮਾ ਮਸਲਾ ਲਿਖਾ ਕਿ ਬਗੈਰ ਸ਼ਰੀ ਉਜ਼ਰ ਨੇ ਕੋਈ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਖੰਘ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਤੇ ਖਾ ਖਾ ਕਰਨਾ ਉਸਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਫਾਸਦ ਹੋਵੇ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਅੱਜ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬੰਦੋ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਬਣਾ ਕੇ ਤਾ ਮਸੀਤੀਆਂ 'ਚ ਮਜ਼ਾਕ ਬਣਾ ਕੇ ਤਾ ਇਹ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਘਰੋਂ ਤੰਗ ਹੋਏ ਜੀ ਘਰੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਆਏ ਤੇ ਆਣ ਕੇ ਮਸੀਤੀ ਲੰਮਾ ਲੰਮੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਤੇ ਗੱਪਾਂ ਪੈ ਜਾ ਲਾਣੇ ਬਦਾਨਾ ਬੈਠੋ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਕਰੀਬ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮਸੀਤੀ 'ਚ ਬਾਲਣ ਸੀ ਇੱਥੇ ਗੱਪਾਂ ਲਾ ਸਨ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਪਸੰਦ ਕਰਨਾ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਬਣਿਆ ਨਾ ਜੀ ਮਸੀਤੀ 'ਚ ਆਣ ਕੇ ਗੱਪਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਗ ਮਸੀਤ ਬਣ ਗਈ ਪਹਿਲੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਨ ਅਸਤੰਜੀ 'ਚ ਵੜਨਾ ਵੜਨਾ ਕਿ ਨਾ ਆਲਾ ਵਾਲ ਪੁੱਛ ਸੁਣੀ ਉੱਥੇ ਦੋ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਬੜੇ ਔਖੇ ਗੁਜ਼ਰ ਸੁਣ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਵਜ਼ੂ ਖਾਨੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਇਹ ਜੀ ਨਮਾਜ਼ ਖਲਤੀ ਖੈਰ ਖਲਤੀ ਰਵੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਹੋਣੀ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਲੱਗੇ ਜੀ ਗੱਪ ਸ਼ੱਪ ਲਾੜੇ ਤੇ ਊਠ ਖੋਤੇ ਪੈ ਵੇਚਦੇ ਨੇ ਵਜ਼ੂ ਖਾਨੇ 'ਚ ਕਰਨੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣੇ
फिर वो तोड़ के आसुन ते मसीदियां हुण वेख सुन ताजी रखो जे पतस के रखो हुआ मैं पहुंच नहीं सकना ते माणी उठू उठा गुण गावा भरतिया बधी दी द्रास द्रास बदा ना घोड़े मसीदी वाला ये लोग उन्हें ना कुटना चाहिए इन्हों ने सही मालूश होनी चाहिए इन्हों नमाज गिटा गिटा से मार के सीधी करनी चाहिए कि अल्लाह ना कार है क्यों अल्लाह ना अजाब आया दुआइया क्यों पे कबूल नहीं होनी पहले बुनियाद से तू वेख नमाज तो तू वेख की करना पा और मेरा भरावा अपने अमुल दुरुस्त कर दें फिर मसला हो सी है ना हूँ लोग की करने जी दुआ करो तो हूँ तो सुखला काम हो गया इमाम सलाम पीछे पैरना तो लोग अद्धी मसीह तो उठ के बाहर निकले नहीं यकीन करो दुआ चुआ हूँ नहीं करने लोग दुआओं को रज गए रे तो कदे इमाम अल्लाह ना करे कुछ दो चार मिनट दो चार टिक्के पढ़ना ना कि बाहर निकल नहीं यार पता नहीं उस्ताद जी क्यों गया इना सुखली नमाज दौड़े हाँ हुक्म है शरीयत ना कि मुक्तदिया ना ख्याल रखो अगर कोई बच्चा किसी ना रोना उसना ख्याल रखो बुढ़ा मुक्तदी है उसना ख्याल रखो मगर इसका मकसद ई नहीं कि नमाज है जी ब्रेकअप फैल पड़ाओ को पता ही नहीं लगे रुको किथे तो सजदा किथे ऐसा से मुसलमानों अपनी जिंदगियां बदलाओ बदलासो साहबा ना तर्ज इख्तियार करो दीन ने पैगाम के साथ पहुंचाना बस जिक्र अल्लाह ने रसूल दसा साहबा साहबा पहुंचाया फिर उसे इतनी वेखा मैं बहने हजरत अबू दर्दा ने जिंदगी बदली है और होया कि वे राति मेहमान आ गए पहले हालत हो रही थोड़े मेहमान आ गए जी राति मेहमान आए उन्हें खाना खुलाया ने इतने पैसे वाले साहब ही हूँ हालत करनी भी खाना खुलाया ने तो सर्दी है मेहमान आप ही पर गला करने नहीं कि यार अबू दर्दा रोटी तो सा खुला छुड़ी तो बिस्तर ये तो दिता ही नहीं सर्दी है ओ एक मेहमान उठ के आया कि पता करा जिस वक्त आण के वेखा थे हजरत अबू दर्दा और हजरत अबू दर्दा ने घर वाली इन्हें दुआ ने कोल बिस्तरा ही नहीं करने आसे कोई समझ आई नहीं तो तुमने दखनेर भी लोग मेरे हाल बिस्तरा बगैर जिंदगी पर गुजारने बांज के गिणो ने ना अल्लाह से आला आई नहीं अल्लाह जुराबा ने मन ढेर लगे नहीं तो घर वाली लिखते थे जुराबा कहवे ना डब्बा फलानी चीज के कार जुराबा अल्लाह नहीं बदी जुराबा वो आनी पुरानी हो गई मैंने उन्हें नवे डिजाइन पाओ दावा जोड़ो हाँ ये नवे डिजाइन चल सुन ना देखो बाजार लग गया कम वो गरीब ना बच्चा आना हिले ही चीज खड़ के करे पहुंचना अगे एक दुई किताब खुली वो जितना किताब खोली वैसो खोली है सुन ते नतीजा ही नहीं कुछ थी कि एक ताड़े ऐलान हो जी फलाना फलाने ना पुत्र रजा इलाई नाल ना इतनी मती ने टीके लाने नाल रजा इलाई नाल तब मोया पर तीन तीर टीके मंडे ना दौड़ानी रही खोते आंगुण आखिर तंग होया दे जार मारी जान छुड़ावा इस कुलो ए जो ना या नहीं कोई करियाली कुल तंग नहीं कुछ किस कुल तंग जार भाई जो नौजवान जाकुत पे खाने ये तो सब कुल बरो ठने रहे होने तो बोर्ड भी लगे रहे मान के व्यक्ति कितने मर रहे होने तक ये सारे आप ही नहीं डूबे ने समझ आई नहीं कुछ कितों तंग हुआ थे तू छाल मार मार के भाई क्यों दीन तो दूरी है अल्लाह रसूल नाल बगावत है दिलो अल्लाह पाक सुकून कर के दाओ मन आरजान जिक्री फइन लहू मईशतन जन का अल्लाह पाक ना मेरे जिक्र तो एराज कर दो मैं दुनिया की जिंदगी तंग करके रख जुड़ता आज हर आदमी परेशान की पैसे आने दह पिरा पे कुमाने एक बह के नहीं खाना ते अगे एक कुमानो ने या एक करे ना कुमावे ते पुत्र भी बारह बारह थे चौदह चौदह थे ते अंदर भी एक ही होने या छोटा जा एक कमरा होने उसे खोते कोड़े भी बदे हो गाइयां भी बदे हो पौ भी होवे ते नाल रिहायश भी होनी है यार जी बुजुर्गो ते हुण की जी नाम कह रखे ने बेडरूम तो मैं वेना तो पता ही नहीं लगना अल्लाह मां आज तक हूं नहीं कुछ साल साड़ी जो बने तो सुखला सुखला लैटरीन आने ना लैटरीन वो मां लैटरीन ने भी नाम बदली वे कितने वहीं तो वाशरूम पे आने थे कि तो बैतुल खला पे आने थे पता नहीं की ना वो पैदरी ना पेशाबे वाली चढ़ा रहा हूँ जो पेशाब आदमी कहते ना रख छोड़े पता नहीं लगा बेडरूम कहड़ा थे बाथरूम कहड़ा तेरे रूम रूम कहड़ा थी बेडरूम रूम थी फलाना वेटिंग रूम थी फलाना रूम थी फलाना रूम थी मेहमान की ड्रामे लगे जी को की बढ़ना वो वेख्यो जिस भाई ने कार रोटी खाधी मैं तू आके मेरा कार वेख्यो ताजी मां पर रगुलना वो ना को बढ़ाओ आना वो बैग मैं रोटी खुलाई चंगे कार थी मेरा ही प्यार ना नहीं बढ़ाओ बढ़ाओ समझ आई नहीं होने जो है यार कमरे जी पुत्र एक के कमरे दो पुत्र दो कमरे चार बढ़ने भाई जी मुतालबा हो सी ये बेगैरत मुतालबा कर दी अपनी धी किसी ने कहने के आती ना उन नाल मुतालबा करना समान ज्यादा नहीं देना असा तुसा ने हालात पतन एक फ्रिज चा दी कूलर पख हो फलानी चीज हो फलानी उफेरेस गिरना ना कोई एक आदमी आने ना कदों कराची जो तो मासियां पेंडी फोन किया था कि मासी मैं कराची जो आना पहले तो कुछ चीज इस आका पुत्रा नहीं तू अपने निके निके हथ कमाई की अपने जड़ा बड़े जानिया गल आई तो मेरा पुत्र तो मेरा भनया तो तू कुछ भी साढ़े ऐसे नानी नहीं पुत्र तेरा कुछ नहीं लो अगले मासी फिर तो दस
मासी आका अल्लाह पुत्र का ध्यान ना तो 5 किलो बादाम के नहानी, 5 किलो अखोड़ के नहानी, पिस्ता के नहानी, गिरनी वेंदी है इस आका मासी फिर मैं ओढ़नी आड़ लगाई समझ आई और साढ़े कुल भी हाल होते अगला वो गरीब ने बच्चिया पहले डरा तो फ्रिज भी देवी थी वहां अगली नू आई तो उस फ्रिज आंदी बड़ा बेगैर होते तू आए और तू शैतान न चेला हुआ है तू हिंदू रस्म दालों पूरिया करने आते पराई त्योरी जिंदगी तबाह आप करना हुआ एक पराई थी आठ सुन ते नाल उसने वो सोचो यार 18 साल नहीं एक बच्ची पाल पाल के आज माऊ दी प्यू ने खिदमत से जवान हो ते वो अपनी खिदमत लत मार के तुदा दालों चा दी ने कि तेरी माऊ प्यू ने खिदमत साड़ी थी करती तुदा संभाल सी आज की असा घर आली नहीं कदर जी औरत नहीं कदर नहीं बस उस तो पहले जी शादी तो पहले की कुछ होना तू सारे पता जड़े भी आए हो बहू बहू में ना तेरी लाटरी लग गई है मिनी चंगी मिल गई है बहू खरी कुड़ी है वहने पिछे आते पहले जड़ा ना चाह पका छुड़नी मेना गल ऐसा करनी क्या मुंह ही गुलाब ने फुल पहने ते मेना भी आवाज पर उठना के केड़े तड़े शादी हो सी ते शादी हो तेला हफ्ता नहीं गुजरते वही अम्मी जी बदल गई है जुबान से नहीं ना बदलाई मां तो पहले पता आई है जी असि मैनू ने आते साढ़े तर मंदा मंदा वेख नहीं आई चल भाई ससा तो कदे नूह ने चंगा आग सुने नहीं जड़ी सस नूह ने चंगा ब्याह नहीं तो उसने टैक कदम से टैक क्या कोई जनती ने हो ही नहीं सकना रोजाना पखेड़े जी मेरे को आनिया ने लड़ाइया है जो हो गया है जो हो गया है जो हो गया जी समझो कि मैं तकरीबन अद्धा आउट हो गया तो कद और अजय साल दो आए ना केस मेरे को फिर इंशाला कद जीना रहा तो नाल कुछ है वो अस्पताल उसे ताजी उधर दाखिल हो गए ने भाई छोड़ तकरीर जो गनी रही नहीं छोड़ने रोजाना नवे नवे ड्रामे मननी एक ना ही ना मड़ो मनना ना करे मननी ना सस मननी ना सोरा मनना हाँ जी लड़ाई बनी है जी करे क्यों जी दीन जिंदगी च है ही नहीं गल्ला करने पे सुन दुनिया नहीं गल ऐजा किता तो ओजा किता ते ऐजा किता ते साढ़े घर आई ते भांडे पंचुड़े ते पिरचा पंचुड़ियां ते प्याली उत्थे वादे नहीं दाऊ करनी दाऊ कर समझ आई ना ई वजह की हो रही है ई कमजरफी ते कदे उसी माऊआ पूछना हाँ कि नूह तो गलो था ते तेरी धी मेरी धी तो मेरे जातरे नाल बहुत चंगी है अला तेरी धी तो बड़ी फरिश्त आ गई हाँ तो पराई धी गलो ऐजा है या नहीं इंसान बनो किसी ने कदे नूह अजे घर आँदी उन्हें जुलम ना करो ये बदवाओं पैसा लगनिया ने रोजाना बाबा इस वक्त फरमाया क्या मुझ निशानी जो एक निशानी ही ने कि कसरत नाल तलाक हो सोने एक इस तो वड्डा जुलम होने की उसी ने हूँ एक इतनी वड्डी बुराई असी पे करने कि कई जालों में जिनकी बीवियां तलाक दे के रखे ने कार हाँ ये कितना वड्डा जुर्म है कई लोग ने तलाक चाह देने ते बाद भी फिर जो जी नहीं नहीं मेरा मकसद ही नहीं है तेरा मकसद क्या गुलाब जामुन खुलाना मकसद है तेरा तलाक चाहती है तो हूं क्या जी सैकियां की कर सुनी सैकियां नहीं जी मैं तो आऊँ करना चाहने तो आऊँ करना चाहने थे वो करे नहीं तेरी जबरदस्ती जुबाना चो कटानी रही है छेक छेक के तुम्हें घाट ही लापो सैकियां की तो ढेल नहीं लाने तो भाई कद चाह ही दीती है तो हूँ छुट्टी कर छोड़ दो ही कोई वैकन कुड़ियां बहु औरतं बहु फिर क्यों लफड़ा बनाए सैतियां हथे पर दौड़ाना उस पर आई कुड़ियां इतने बेगैरत लोग हो गए कि वह औरत जी आती है इस घर तो पर्दे च रखे यार ते गेट ते टक तक होनी था बूझते खबरदार कद गई था अज वही पराई थी भी तुम अदालत पराए मरदा के पा फिराना इतने गैरत मर गई है वो गैरत की लोग आज फलाना गैरती है मैं मुछा रखने लादमी गैरती नहीं होना ये भुल तो सर मैं समझो कि मुछा वटिया रखिया तू वा गैरती है मुछ जो जनल नहीं गैरत अंदर ईमान पैदा करना जितना ईमान कामिल होती उतनी गैरत कामिल होती साहब ये रसूल गजवा ओद गजवा खंदक गायन दोपहर ही करे आयन करे दरवाजे ने बाहर खलती है साबी तलवार चाह गई ये नहीं आखा कि पुछ गोच उस आकर बार खलती थे बार खलने नमक उस गलो थे मारुस उस करे वाली तलवार वेकी ना ये सही बुखारी पे सुनाना ने मुस्लिम पे सुनाना ने मिशकात पे सुनाना ने हाँ जी साबी तलवार छिकी थी करे वाली आकर तलवार चलाने तो पहले मेरी गल सुन वो करे वाला बुई कुल पहुंचा इस आका अंदर था अंदर गया थे जाकर मैं मजबूरी बार आई हूँ वैक सही उस वैका सब खलते आ जी उस आकर सब पे डरे में बार आए कार कर ली आई वो करे ली उसने आनी मेरे मर दे चाहिए वो तलवार नेजा वो सब में मारा ई नहीं पता लगा कि सब तम होया पर मेरे करे ला केड़े ले डंग मारा कि मेरे घर वाला भी मर गया उस आभी शहीद हो गए फिर बाद नबी अलैहिस्सलाम को सारी गल आई है अल्लाह ने बाप अमीर ना आया उस इतना बड़ा सब पेखा उस्ताद असद असी भी डर गया वो सब उठ के साढ़े को चीकू ना बूटा है मदरसे दूर चढ़ गया सब बड़ा डर गया मारा सी उस्ताद ये जानना भाई मिशकात तुसा नहीं पढ़िया अल्लाह ने बोलो मारो उस नहीं थोड़ो असा छोड़ देता
त्रै ध्याड़े उस्ताद जी उर्दू जाके दी भी नहीं कोई अरबी जाने जा कोई दूसरी उर्दू जाके भाई हमें तंग ना करो। उस्ताद जी ना त्रै ध्याड़े बाद वेखन तो मार छोड़ियो और त्री ध्याड़े वाक्य गायब हो गया। उस्ताद जी ना कि जिन्नात इस सपनी शक्ल चाने मैं ही नहीं आना ने वे क्यों मत आके उस्ताद जी मैं तो समझा गया तो कार साहब किसी बलना तो तुझे आपको जिन शिन होती थे तो त्रे सीधा कर मज ए भी ना करियो हाँ ना मत मसला उस्ताद जी सब समझा गया सारे जिन नहीं होने ने सब भी होने ने मेरे गल करना ने साहबी नहीं गैरत तो क्या जी साहब अज गैरत आई अज मुसलमान साढ़े अंदर गैरत खत्म हो गई। इस वजह से मैं गुजारिश कर सा अबू जार साहब भी अपना अली जार साहब भी फिर आने बहने पाए इमां पे सिग्नल देने कि भाई मोरी साहब और मुका दो आवाम ठंडी भी हो गई है सुस्त भी हो गई अल्लाह पाक तुसा जजाय खैर देवे कि तू रजा करो ना खैर मैं आप आ रहा सा इमां सदे ना सदे तुम कद एक करके तो कितने आवा तो किधर मैं ना माया कला मौका चा जाओ तो मैं कोई गला करा उ मैं त्रुटे बैठे मैं ना आका मोड़ते कलाओ ते कला ला के मैं मसीदियां का मखोर ते कलाओ फिर उसे कमरे च बढ़ गया मखोर ते कलाओ फिर इतने आया फिर तिके दे के इतने हूँ आंदा ने तो मां ते कई स्टार्ट कर छोड़ ने राती 12 तक पहुंचा के इस टाइम तो लोग दिया नींदरा कर रहे हो सन ते खरलाटे पे मारने हो सन ते साहब बहनों तो मोरी साहब तुम लगे हो ना वामा छोड़ दो इन्हें भी सोना इस असर गुजारिश कर सने कि जड़िया मैं गल्ला कीतियां इन्हें गल्ला अपनी अमली जिंदगी आने की कोशिश करो ये हालात जितने पे खराब होने साड़ी वजह तो होने अज दीनदार तुम बन के अल्लाह दसो साफ दीन साफ काम में साफ दीन है साढ़े को कुछ ऊंच रीच नहीं और इतना सुखला मैं गारंटी दे के आना ने कि रोटी खानी मुश्किल ने तो इस्लाम से टुरना सुखला ने इतना सुखला ने और उस सुखली ने मैं एक निकी जी मिसाल देना देखो मैं पहले मौलवी नहीं हाँ इस लैंड से नहीं हाँ तो हर कमे हर खुडा चाद देते हैं हर खुडा हाथ दे के अपने आज फंदे बनाए मिसाल नहीं मैं चलो मिसाल दुनिया चाहिए कि क्रिकेट मैं पे खेडना फुटबॉल मैं पे खेडना ही मैं पे खेडना मैं पे चिड़ी छिके खेडना सिनुआ पे बहना उत्थे दौड़ना सिलमेज पे वड़ना ये सारे काम अपने नाल चमोड़े है फिर उत्थों आया ही काम किया वो किया वो किया फिर होर नवे नवे काम निकली आए तो मैं करी गया दीन तो दूरी आई दीन जिंदगी च आ गया दो चार गल्लां पढ़ कीतियां सीख कीतियां हुण फिर आओ मैं हर पास बेगम हाँ मां नहीं पता कि पाकिस्तान जिता तो फलाना आ रहा ई मां कह जा पता लगना लोग आने मुला तुसा कौन दिता मैं कम असो वसो वकाल आनी है पर कल लोग कर रहे वो तुम एक सौ वसो वकाल की आना जी मैं तुसा आखिया दो ना फुल पढ़ी हो तो कोई करी हो तो मैं आना अच फिर पाकिस्तान मैच आ गया मैं पढ़ो चार तक बीर नमाज जनास वास्ते पाकिस्तानी टीम ने हाँ वास्ते पाकिस्तानी टीम ने अल्लाह पाक सारे कबूल करे अल्लाह पाक है राफी अल पाकिस्तानी एक मैं आदमी पहनने कोई उस्ताजी इंडिया जो चीज चीज मंगानी तो टीम जलती आने वाली कुछ मसाखा तो तुम अस के ना सुन ऐसी गल नहीं मुड़ी आने इंशाल्लाह आ रहा है तो खैर है कोई लोग टमाटर पे आने कुछ की ना करो ना करो ना ना तंग करो खैर है गरीबा करो जो वे कोई और लोग इतना पर खाने पीने ते ना कद खा पी कि की हो इतने कहड़ा आदमी जरा सीधा सारे खाई पी पे समझ आई ने इधर शेख चिली वाली कहानी बनी है शेख चिलियां जरा गया तो भुखा आया त्रिया आया कोल पैसे नहीं आई मजदूरी नहीं आई मैं कहा चार पांच आदमी बुनैला छूने ना ला के चोले ला के ऐ लम्बे पुले तले सुते हैं जी तो पखर लाटे मजी को बह बू लाया ने शेख चिली कि नेड़े गया है साका काका जी गहरी नींद चा जे बजात पा तो कड़ी कट के दी किसी ने पैसे कट के दे तो इक्की आदमी की आख खुल गई एक ही नहीं आख खुल गई जिस आख खुली है ना आह उस आका चोर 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 तो शेख चिली आका यार चोर तो मैं वहां इतमान अपके नो शेख चिली भी बेच खल गया चोर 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 निकल आप पता नहीं चोर है कौन भी शेख चिली भी बड़े आप इत सारे ही शेख चिली ने जड़े पे आने ना पाकिस्तानी टीम खानी है उन्होंने भी ला लेनी छिकी मैंने नहीं भी ये आपे तो पर्दा पाने से उन्होंने पे चिकड़ छिकने आपे तो पर्दा पाने से ना उस ताजी वाली जार सेट नहीं है मां जे कादमी सुबह पे दास्तान से साडा इमाम साहब ऐजा करना ऐजा करना ऐजा करना मां नहीं चंगा लगना ना तवीज गड्डी भी करना है तो मैं कहा तू तो पांच हजार रुपड़ी दे दे तो तवीज घंटे ही करती ना मेरा भरावा और केड़े घंटे करे हाँ या घंटा कोला लावे या गडेरिया बेचे या की करे खोते घोड़े दौड़े जुड़ावे की करे तू तो पांच हजार रुपये उन्हें गरीबा दे दो कुछ जो ब्याह ढेला करो कुछ पैसे तकड़े जाए दो इन्हें उन्होंने को पंजा हजार रुपये दो वे तू कद पिंडियां गया एक ध्याड़ी भी ये थी हो सी तुस को कद अपने ग्रां ना वैसी तुसा नहीं वाह वाह कर सी पर तुम पांच हजार रुपये दो तो तेरी गल फिर चक्कर लाना पैना करो फिर वहना पैना आगे बच्चे और करे आदमी की तनख्वाह भी थोड़ी जी थोड़ी जी तनख्वाह दे के तो ना जी पाबंद भी किते आपे आई साहब महीने नमाजा ना आवे कोई टेंशन नहीं इमाम एक ही टाइम शार्ट हो गया बड़ा ने कह के खलते गेट दे उस्ताद जी खैर तो है ना पहले ही उसने डरा छोड़ने वो गरीब ने बचा और पाने ने अपना कद बीमार दे आना है जो सौ कूड़ मार दी उन्होंने मुक्तदी
पर मैं ना इमाम ए जो होवे ना कि मुक्तजिया नी नके चो उठिया को नकैल पाई होवे कदे मुक्तजी कुछ गल करे ना तो दो चार गिची गिची पावे ते आके बन के तो जड़ी सिनू ने परले पास नवी मस्जिद नी बुनियाद रखी की ना उथे नमाज पर ज्यादा जोरा ते कदे उथे भी ना होए जे पर अटो का जोली अटो क्यों ने कोल के पर आऊं जोली वाज खोड़ फिर अगर टोक पठान ते उता लगांग फते जांग कराची कराची जो के मदीना मुनवरा ते अमेरिका आ जोलो थे पा ए जे मुक्तदी ये ना कोई इमाम नहीं कदर ना इमाम नहीं खिदमत ना कोई इमाम ना जज्बा समझ आई नहीं इमाम साहब हर कम में जो ना मोहताज है ई करना वो करना मसीद कमेटी नहीं गुंडे बदमाश लुच्चे लफंगे जहान ने मैं एक जगह गया बयान करने है एक माँ मिला कि जी कमेटी ने जिम्मेदार है तो उसने मुछ डेढ़ डेढ़ गज मुछ रखी है दाड़ी झाड़ी नहीं मैं कह जी मसीद ने जिम्मेदार है तो इमाम न सुन ना फिर मजी अंदाजा लाओ सीधे सीधे लोग कमेटी चो जिन्हें इमाम ने भी ख्याल हो इमाम होना अपील नहीं करनी पैनी हर चीज वे बिजली ना बिल जितना आसी ना जी चाहते सुनी हूँ जिस ने आया ना बिल 5,000 10,000 कूड़े ने रोड़ रोड़ किसी ने बिल बिल दो चार धड़े त्रोड़े मोड़े ने कूड़ कबाड़ करके फिर पे देने ना तो जिस वे 6 महीने बाद इमाम ने आवाज कोई लाती इमाम साहब से 500 जमा कर सा बस जी बाद गैब हो गई सी हाँ ऐसा कस चढ़े सी वही फिर महीने महीने नमाजा नहीं आना तो फिर क्या पूछना वो इमाम ने वसूली शसूली हो गई है ना आ हो गई ऐ हो आजी साहब आ गया तस्वीर नबी बजुर्ग समझ आइए इमाम देने ऐसे नहीं मौली साहब देने ऐसे नहीं निका पढ़ा दून मौली साहब वे हम कट सुनी ने तू नहीं जड़े उन्होंने लाले वो लाले जड़े राह आने कूड़ कपाल जान ने झूठे कजाब वो राह नहीं आने हर बात फलाना फलाना कूड़ जितना बोल सुन उस कट के जीते वो राह जो बिना ना राह की रखे रे पता नहीं जो बिना डहाना आने ने उन्हें अगे कड़ो भाई डहाने जो कि डहाने जात पाना उस कट के 500,000 देने जी या नहीं देने जी तो मौली साहब गरीब ने बच्चा ने कहा पढ़ाना तो उस्तादियाँ टे क्योंकि उस्ताद जी आके मां नहीं लौट उस्ताद जी हूँ कर सी समझ आई ना जी मेरे को तड़े एक निकाह है कि मौली साहब मेरे को आया एक आदमी तक निकाह आने पैसे मैं आका जी 75 का दार किन्ना तुझे 70 दे अकेला वो एक मौलाना साहब आना मैं निकाह आया निकाह आखिरी गल तो फिर दुआ कराना निकाह आया तो आना मैं गया बड़ा जिद्दी जहा दुआ आया इमाम साहब जो गुस्सेनाक जहा एक शादी हूँ मेरे भी तरतीब है मैं किसी ने निकाह पढ़ाना ना जी मैं अच्छा मौलवी नहीं है ने निकाह पढ़ाने वाली जगह पहुंच गए कदम दूल्हा साहब सिरे से बदया सहरा या हाथ च पाया गाना या उस समझो कि गले च पाए ने हार मैं उस आना बाबा ने कहा किसी होरी से पढ़ाऊँ या डंगरों तो निकल तो इंसान बन ला ही सब कुछ डंगरा वाला काम छोड़ तो फिर निकाह पढ़ी क्योंकि बंदा तो नजर आवे ना जी काना पीना कह जा कुछ सर तू ला तो पट्टे छुपट्टे हो यार तो मैं दिया वे और जाको तो होके वो इन्हें बैगैरत्या शर्म नहीं आनी कि जाको तो होके बहता थे जागता से मैं दी लानी सही है ही नहीं मड़ो तो होके बीमारी वक्री गाले मर्दा से मैं दिए औरत से वे तो मड़ो जाको भाई पे मैं दिया लाने हाथ रंगे ने नू रंगे ने एक एक नू वा रखे ने कह दिया बैगैरतिया पर कर रहे मुसलमान किसा वह के काफर अल्लाह ने रसूल के साहब ना तरीका तो नहीं है वो मौली साहब जिसने पहुंच गया थे वो जिसने बैठा थे किसी आगा देना तरह थी खदरे दौड़ाए ना चाय ने ऐजे की तने ओखो मौली साहब को हड़की करा पर हूँ आ तरह चलो जी निकाह पढ़ाया वो जागते ने प्यो आया था कि उस्ताद जी पैसे कितने ने इस आके बई गल सुन खफन हो देख गल करा क्या आके जड़े राती कंजूर नहीं आए मां कंजरों को थोड़ा जहा निका कंजूर समझ के उन्होंने अद्धे इतने पैसे चाह मां उन्होंने को निका कंजूर समझ गए तो उन्होंने अद्धे इतने पैसे चाह दे कंजरों ने दर्जे तो मलवाने रख के ना इतना करो जितना खदड़े मदड़े देने उन्हें बैगैरत्या वो आराम खोरा इतना करो कि मौली साहब कंजरा को कंजरा ने दर्जे रख छोड़ो इतना करो हूँ मौली साहब 1,000 रुपया जी ने कहा है ना तो दर्जे फिर मौली साहब अल्लाह ना करे कद मोटरसाइकिल चाह के ना बस मौली साहब तकड़ा हो गया जी हूँ मौली साहब से कुछ नहीं लगना एक ही थूमी ने गड्डी आती है किसान ओ मौली साहब ने मजे नहीं बाबा कई थूमी ने गड्डी पाई नहीं गरीबे आते इस खुदारा मलवाने की खिदमत कर सो तो इंशाल्लाह कोई भी दो तो कद अलीजारा नहीं लौट तो और भी वेखो मौली साहब ने और किसान चाह देवा करो बर दो दीनदारा नाल कुछ तावन कर सो तो मसीदी जो कुछ पैगाम भी पहुंचती नहीं तो यो सी कि मौली साहब वाला खातो सी कि नमाजा शार्ट दुई शार्ट त्री शार्ट के 5 मिनट लेट 10 मिनट लेट अचानक मुक्तदी उठे ताजी की खाता लाता ही कि सेतियाँ 5 मिनट लेट आना सेतियाँ 10 मिनट लेट आना सेतियाँ पटकें पर फिरना तो उसताजी उन्हें आका पुत्रो जे करो दाने दे सो जे नमाजा पढ़ा सकें तो फिर ई ना हो उस्ताजी भी फिर शाटा मारे ने पे तो कोशिश करो इमामा नाल बहुत अच्छा तावन करो मैं नहीं आना खैर मेरे मुक्तदियाँ तो सलूट मारना होना मैं आका तुसने तो मेरा क्यामत तक जिंदगी तो क्यामत तक ने 5,000 ना ठेको होया
साढ़े 5,000 का ठेका हो शुरू तो 5,000 आता कि 5 ही रहे थी। मैं खुश भी है शुक्र 5,000 बहुत बरकत आला मुकने शुकने नहीं अल्लाह पाक जदा कर दे मेरे मुक्तदी जटे रहने से पर इन्हें तो साझा नहीं आना कि 5,000 से रोको तुम अगे तो वो 10,000 दो 20,000 दो 30,000 दो को कपड़े किन के दो राती वेखो आप दुध पीने काड़ के पत्तियां छेतियां पा के लाचियां उस्तादियां भी कत का आण देवा करो खैर ही मना नहीं करना इसने सिर नहीं दोहना दंदा पीप नहीं पैनी आण देवा करो समझ आई नहीं हाँ कुछ चंगी चीज कार पकाओ तो तिक्के में के खा के आप जी आज मैं वह दुनिया मदद नहीं मोबाइल से वह मोबाइल था पर व्हाट्सअप अगला खोला आज राती सजी खा दी जी वाह आज राती तिक्के खा दें जी तू तिक्का शिका कद उस्तादियां भी आण दो करो इन्होंने मैदा खराब नहीं ने करा करो तो आउन न कर सो ना ते अल्लाह कर जी उड़ा आदि कि तुम इमाम ढूंढ सो तो इमाम ना मिल सी फिर दीन सिखाने वाला कुछ ना मिल सी जनाजे पढ़ाने वाला कुछ ना मिल सी फिर दीन नाल ऐसा खिलवाड़ कर दो तो दीन जिंदगी जो निकुड़ सी अल्लाह उला मावा चाकिन थी फिर जाहिल आसोन फिर बेवकूफ आसोन फिर गुमराह लोग आसोन ते फिर तुसा टीवी ते बैठ के कोई गुमराह कर दी कोई कितों गुमराह कर दी फिर दीन भी जुड़सी दुनिया भी जुड़सी इधर भी जलील दाखिल कोशिश कर सो सारे अल्लाह पाक अगर दुआ जड़ी गल्ला की अल्लाह पाक पहले मां